الله محمد في جميع افعاله ومحمد الله مسلم مسلم ومسلم عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا نبينا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم گرامی قدر حضرات, آج کی ہماری نششت اور یہ محفل درس قرآن کے نام سے ہے اور اس عنوان کا مطلب ہوگا کہ قرآن شریف سے ہم کسی آیت یا کسی سورت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, اس کی روشنی میں اپنے زندگی کے حالات اور اپنے زمانے کے حالات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اور پھر اس سے جو رہنمائی حاصل ہوگی اس کے مطابق عمل کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی پانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ مجھے حق کہنے, آپ تمام حضرات کو حق سننے, ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کی اللہ سے ہی سمجھ عطا فرمائے, قرآن کو اللہ ہمارے لیے امام بنائے, ہدایت بنائے, نور بنائے, رحمت بنائے. قرآن مقدس کی ایک سورہ مبارکہ ہے, بہت اخیر میں تیسواں پارہ ہے اور یہ سورت ہو جائے گی سورت نمبر 102, سورہ تکاثر. سورت نمبر 102 کا مطلب ہے کہ سمجھیے 114 سورتیں کل ہیں, تو لگ بھگ ایک دم لاسٹ میں ہی ہوگی, یعنی 102 کے بعد 12 سورتیں رہ گئی ہیں, تو بہت اخیر سے یہ سورت ہے. تو یہ سورت نمبر 102 سورہ تکاثر ہے, اسی کو ہم سماعت بھی کریں گے اور اسی کی تھوڑی سی وضاحت تفصیل سمجھنے کی کوشش کریں گے. سورہ تکاثر, اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. یہ سورۃ ہو گئی پوری, آٹھ آیتیں ہیں. پہلے بالکل ترجمہ کنزل ایمان امام عشق و محبت کا کیا ہوا ترجمہ سماعت کر لیتے ہیں, پھر اس کی تفسیر کی طرف جائیں گے. پہلی آیت الہاکم التکاثر, ترجمہ سنیے, تمہیں غافل رکھا مال کی زیادہ طلبی نے, حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا, کلا سوف تعلمون ہاں ہاں جلدی جان جاؤ گے, ثم کلا سوف تعلمون پھر ہاں ہاں جلد جان جاؤ گے, کلا لو تعلمون علم الیقین ہاں ہاں اگر یقین کا جاننا جانتے تو مال کی محبت نہ رکھتے, لترون الجحیم بے شک ضرور جہنم کو دیکھو گے, ثم لترونها عین الیقین پھر بے شک ضرور اسے یقینی دیکھنا دیکھو گے, ثم لتسألن یومئذ عن النعیم پھر بے شک ضرور اس دن تم سے نعمتوں کی پرشش ہوگی. سوال ہوگا, یہ ہو گیا پوری سورہ مبارکہ کا ترجمہ. ٹھیک ہے, اب یہاں سے آگے ہم شروع کریں گے کہ اس کی وضاحت کیا ہے, تفسیر کیا ہے, مراد کیا ہے, رہنمائی کیا ہے, ہدایت کیا ہے, ہمارے لیے کیا پیغام ہے, ساری چیزیں اس میں آگے انکلوڈ ہوں گی. اس سے پہلے ایک سوال یہ ہے کہ ہم نے آپ کے سامنے قرآن کی پوری ایک سورت پڑھی, سورہ تکاثر, سورہ نمبر 102, اور سادہ زبان میں اردو میں ایک ترجمہ بھی ہم نے آپ کے سامنے کیا,
इन 8 आयतों का तर्जमा ये होता है, ट्रांसलेशन उर्दू में ये होता है, ठीक है। अब ये चाहे ट्रांसलेशन आप उर्दू का पढ़ लें, अगर आपको गुजराती आती है तो गुजराती में जाके पढ़ लें इसका ट्रांसलेशन क्या होता है, ऐसे ही अंग्रेज़ी कोई जानता है अंग्रेज़ी में पढ़ ले कि इसका ट्रांसलेशन क्या होता है, ठीक है। सवाल ये है कि आपको उर्दू आती है, उर्दू जानते हैं, उर्दू बोलते हैं, समझते हैं उर्दू, है ना। उर्दू ट्रांसलेशन हमारे सामने रखा है, हमने बाकायदा आपके सामने पढ़ा उसको कि कुरान की ये 8 आयतें हैं और इसका ट्रांसलेशन उर्दू में ये है, आप ज़बान समझते हैं उर्दू, वो पढ़ी भी हमने, पूरा ट्रांसलेशन उसके साथ हमने किया। अब आप बताइए कि उस पूरे ट्रांसलेशन से आपको कितनी बातें समझ में आई, यानी कुरान क्या कहना चाह रहा है, अल्लाह बंदे से क्या कहना चाहता है, इस इन 8 आयतों में आपको कितना समझ आया। शायद जो बयान हुआ है उसका 0.0.0.1% भी नहीं, ट्रांसलेशन जो हमने किया, अरबी वसल की बात नहीं कर रहा हूँ, ट्रांसलेशन जो जबान आप समझते हैं, ये चाहे अंग्रेजी में होता हम करते, कितना समझते हैं आप। अब ये जो एक लेटेस्ट सवाल है, आजकल जो डिजिटल दुनिया है, हर बंदा यूट्यूब पे अपना चैनल खोल के बैठा है ना, और हर शख्स को ये दावा है कि वो दीन जानता है और लोगों को बता सकता है, लोगों को सिखा सकता है, वो जो कुरान को इंटरप्रेट कर रहा है, उसकी वजाहत कर रहा है, समझा रहा है, वही सही है और सही नहीं है, और ये जो एक सोच, एक फिक्र, एक थिंकिंग आ रही है कि साहब कुरान समझने के लिए आपको तफसीर पढ़ने या पुराने 200, 300, 400 साल पहले किसी बुज़ुर्ग की लिखी हुई बातें पढ़ने या सहाबा की हदीसें पढ़ने या बहुत सारे इल्म पढ़ने की क्या ज़रूरत है, आप मार्केट में जाइए, एक कुरान खरीदिए जिसमें ट्रांसलेशन हो और लेके आइए घर, पढ़ के बैठ के पढ़ने लगिए, जो आपके समझ में आ जाए वही कुरान का मफहूम है, वही कुरान कहना चाहता है, उसके मुताबिक अमल कीजिए, ज़िंदगी गुजारिए। ये मौलवी आपको बेवकूफ़ बनाता है कि कुरान समझने के लिए तुम्हें हमारी ज़रूरत है, कोई ज़रूरत नहीं, मार्केट में ट्रांसलेशन मिलता है, आप लेके आइए पढ़िए और ज़िंदगी गुजारिए, ये पूरे कुरान की बात हो रही है। हम 8 आयतें आपके सामने पढ़ी हमने, 8 आयतों का ट्रांसलेशन आपके सामने पढ़ा है, कितना समझा आपने। इसका मतलब ये हुआ कि ये पागलपन है, ये जुनून है, ये एक अपनी जहालत से बेखबरी है कि हम लेके बैठेंगे और अल्लाह का कलाम है, बंदे के लिए आया है, बंदा लेके बैठा, बीच में किसी की ज़रूरत ही क्या है, यही ना समझाया जाता है, और ये समझ में भी लोगों को आता है, क्योंकि आजकल बड़े समझने का दौर है, लोग कहते हैं कि हम समझदार लोग हैं, है ना, रेशनल दौर है और दलील से बात करते हैं और हम अंधे हो के किसी के पीछे नहीं चलते हैं, यही सब बातें होती है ना। तो सवाल आज ये भी है कि क्या समझ में आता है आपको, अगर ये सवाल है तो ये कहा जा रहा है कि जी कुरान पढ़ लीजिए, बंदे और खुदा की बात है, बीच में किसी मौलवी की या किसी पीर की या किसी समझाने वाले की या 200-500 साल पुराने किसी बुज़ुर्ग की लिखी हुई तफसीर की क्या ज़रूरत है, अल्लाह ने नाजिल किया किसके लिए, बंदों के लिए, तो बंदे को चलिए अरबी नहीं आती, ट्रांसलेशन खरीद के लिए आया, पढ़ता रहे, क्या इसमें किसी की ज़रूरत है। अब एक सादा सा सवाल हम आपसे पूछते हैं कि आप गाड़ी लेके आए, बहुत महंगी गाड़ी लेके आए, आपको ड्राइविंग भी आती है और गाड़ी में की समझ भी आपको कि ये रेंज होती है गाड़ी की, भाई फलां कंपनी की गाड़ी ऐसी आती है, फलां कंपनी की ऐसी आती है, गियर वाली ऐसी होती है, ऑटो ऐसी होती है, ये सब समझ भी है आपको, है ना। घर लेके आए आप गाड़ी, घर लेके आने के बाद चलाने लगे, ड्राइविंग आपको आती है, अब कहीं रोड पे लेके जा रहे हैं तो गाड़ी हो गई ख़राब, है ना। अब आपने ख़राब हो गई तो उतरे और उतर के अब इंतज़ार कर रहे हैं कि या तो किसी मैकेनिक को बुलाएं यहाँ जो रिपेयर करे उसको, या ये कि क्रेन वगैरह किसी बंदे को बुलाएं जो इसको उठा के ले जाए मैकेनिक के यहाँ, ठीक है। अब आप इस इंतज़ार में, और एक बंदे की गाड़ी गुजरी वहाँ से, उसने गाड़ी रोकी, जी क्या हुआ, वो गाड़ी ख़राब हो गई,
प्रॉब्लम क्या है? बोले अचानक से पता नहीं क्या हुआ, खड़ी हो गई, हो सकता है ये तकलीफ हो सकता है ये हो सकता है, कंफर्म नहीं है, मैंने मैकेनिक को फ़ोन किया है, वो आता है अभी, आएगा तो देख के फिर उसका कुछ सोल्यूशन निकालते हैं। अब वो बंदा सामने आपको मशवरा दे कि इसमें मैकेनिक की क्या ज़रूरत है साहब, गाड़ी आपकी, ड्राइवर आप हैं, चला आप रहे थे, ख़राब आपसे हुई, मैकेनिक क्या करेगा यार, तो आप क्या कहेंगे उसको? पागलपन है। क्यों पागलपन है? गाड़ी मेरी है, चला मैं रहा हूँ, ड्राइविंग मुझे आती है, मगर उस गाड़ी की बनावट कैसी है, कौन सा पार्ट कहाँ फिट होता है, कौन सा पार्ट कहाँ फिट होगा तो गलत कहा जाएगा, कौन सा पार्ट गलत जगह लग गया तो गाड़ी फेल हो जाएगी, ये हमें नहीं मालूम है, ये वो जानता है। मैंने कहा गाड़ी आपकी हो, चला आप रहे हो, सारे मामलात आपके हो, फिर भी आपको ज़रूरत सिर्फ गाड़ी के लिए मैकेनिक की पड़ती, हालांकि बनाई कंपनी ने और साथ में उसने वो भी दिए गाइड बुक भी दिए बुकलेट के, इसमें हमारी गाड़ी के स्पेयर पार्ट ये फिटिंग ऐसा ये ऐसा है वो ऐसा सब आपको पढ़ना भी आता है, फिर भी मैकेनिक चाहिए खाली गाड़ी में। और बंदों को गुमान ये है, जिनको गाड़ी की रिपेयरिंग और गाड़ी की बनावट समझ नहीं आ रही उनको गुमान ये है कि वो अल्लाह का कलाम समझेंगे बगैर किसी मदद के। समझ रहे हैं? तो ये बड़ी अजीब सी एक सोच आजकल चल रही है। ऐसे ही कहते हैं मसलन के भाई एक बड़ा चुपता हुआ सवाल होता है कि जी बड़े मौलाना से हम समझते हैं तो छोटे मौलाना से क्यों समझें, मसलन हम मुफ्ती साहब से समझते हैं तो मौलाना साहब से क्यों समझें फिर, है ना? थोड़ी सी आजकल बंदों की अप्रोच भी ऐसी, बाहर मार्केट का माहौल जैसा होता है आदमी वैसा हो जाता है, है ना? मसलन सरकारी ऑफिस में जाते हैं, अब बड़े अफसर से जब पहचान हो जाती है तो छोटे से कोई पूछता भी नहीं, हालांकि गए उसके जरिए होते हैं, तो वहाँ का जो माहौल होता है करप्शन का, वो माहौल थोड़ा थोड़ा दीनदारी में भी आने लगता है कि जिस मौलाना की वजह से बड़े से पहचान हुई थी तो फिर कहते हैं अब ये तो छोटे मोटे हैं, वो बड़े से हमारी पहचान है। मैंने कहा ऐसा नहीं है, असल में आप अपनी रोज की जिंदगी के हालात भी नहीं समझते, है ना? मिसाल के तौर पर आपको इत्र लेना हो तो इसमें ब्रांड है अलग अलग, बिल्कुल चालू क्वालिटी की भी मिलेगी, हाई क्वालिटी की भी मिलेगी, है ना? अब दुकान वाले के यहाँ आप जाएंगे तो दिखाएगा कैसे, या तो आप बोलेंगे कि ऐसी दिखाओ, या वो आपको देख के अंदाज़ा लगाएगा कि ये कस्टमर ऐसा है, इसको ये पसंद आएगा ऐसा है, ठीक है? अब आप मिसाल के तौर पर गए एक ऐसे आदमी को लेके जो जिसका काम है कि मतलब रोड पे झाड़ू लगाना, उसने कहा कि फला जगह इतर की दुकान है, चलो मैं तुम साथ में चलते, साथ में गए, अब आपने कहा इतर दिखाओ, उसने देखा कि इसके साथ आया है तो 80 रुपये वाली बोतल निकाल के दिखाते कि ये इससे अच्छी, बोले बस ये अच्छी क्वालिटी है ले जाओ। आप दूसरे दिन आए तो एक हाई फाई आदमी बिल्कुल फर्स्ट क्लास फोर व्हील गाड़ी में बैठ के आप गए उसके साथ, उतरे उसकी दुकान में, उसने देखा कि दो कस्टमर आ रहे हैं, आपने कहा इतर दिखाओ, उसने देखा कि ये हमारे कस्टमर है पुराने, ये जो सेठ साहब हैं गाड़ी लेके आए हैं ये पुराने कस्टमर, इनके साथ बंदा आया है, और ये आते हैं तो प्रीमियम क्वालिटी की मांगते हैं, अब इनके साथ जो बंदा है उसको हम लो क्वालिटी नहीं दिखा सकते, फिर वो कैसी दिखाता है? हाई क्वालिटी दिखाता है, अच्छी प्रीमियम क्वालिटी दिखाता है। तो आपकी कीमत उसने किससे लगाई कि वो सेठ साहब के साथ आया इसलिए उसको प्रीमियम मान दो? अब लोगों को ये होता है कि बड़े मौलाना साहब हैं, मुफ्ती साहब हैं, हम तो उनकी सुनते हैं, हमको उनका बयान पसंद है। मैंने कहा मुफ्ती साहब भी प्रीमियम माल आपको इसलिए देते हैं कि वो जानते हैं कि आप उनके साथ आते हैं, वरना आपको कौन देगा? आप ऐसे ही आए होते तो हम भी ऐसे ही जैसे हम आदमी उनको मसला समझाते, आपको समझा के वापस देते। आपको लगता है ये बड़ा प्रीमियम माल आता है, आपकी वजह से नहीं आता है, वो जिसके साथ आप माल लेने आ जाते हैं उसकी वजह से प्रीमियम माल आ। समझ में आ रही है आपको बात? और नाम खोलेंगे ही नहीं ना वो दुकान, कस्टमर हमने देख लिया कि नहीं इसके लायक नहीं है, आपको लायक समझा क्यों जा रहा है? क्योंकि आप उसके साथ आ रहे हैं। अब आपने फोर व्हील से उतर जाना है, दूसरे दिन आप खुद ही बाइक लेके पहुंच गए तो फिर वो आपको उसी कैटेगरी का दिखाएगा। समझ में आ रही है? इसमें ये भी प्रोसेस है। बहरहाल तो ये अल्लाह का कलाम समझा कैसे जाएगा? देखिए एक बात तय है, ये है अल्लाह का कलाम और है बंदों के लिए और है कयामत तक के बंदों के लिए, है ना? इसलिए इस बात में तो कभी कोई शुबा है नहीं हमें कि जिंदगी का कोई मसला हो, कोई प्रॉब्लम हो, उसका हल हमें कुरान में मिलेगा।
जमाना कितना बदल जाए, हालात कैसे हो जाएं, उसका हल हमें कुरान में मिलेगा। ये पक्की बात है सर, है ना। अब ये एक मॉडर्न सोच है, मैं बात थोड़ी लंबी हो जाएगी मगर खोल देता हूँ थोड़ी सी। एक बड़ा मशहूर हिस्टोरियन है आजकल, बड़ी इसकी किताबें बेस्ट सेलिंग में चलती है, योवल नोआ हरारी, सेपियंस वाला, होमो सेपियंस, इसकी दोनों किताबें बड़ी, होमो डियस और होमो सेपियंस, सेपियंस पहली है, डियस बात की, और 5000 साल की हिस्ट्री इसने 500 पेज की किताब में लिख दी। इतना बड़ा हिस्टोरियन माना जाता है, इसराइल की किसी यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर भी है, और बड़ा नामवर बनता है आजकल। इससे पूछा गया कि साइंस क्या है, मॉडर्न साइंस क्या है, तो इसने एक बड़ा बेहतरीन जवाब दिया था कि साइंस और मॉडर्न साइंस में फ़र्क है। साइंस का मतलब होता है कि चीज़ों को इस्तेमाल करने का तरीका जानना, है ना। मसलन ये पेन है, तो पेन से कैसे लिखा जाता है, वो प्रोसेस क्या है कि इसके अंदर सियाही है, फिर जब आप ढक्कन खोल कर लिखना शुरू करते हो, वो सियाही बॉल में आती है, जैसे बॉल पेन आती है, तो वो बॉल घूमता है तो उधर वाली सियाही होती है, इधर आती है तो लिखा जाता है। ये जानना, ये साइंस है। तो ये तो कोई नई बात नहीं, क्योंकि ये पहले दिन चाहिए, जिस दिन इंसान ने वो दो पत्थर यूँ टकरा के आग जलाई थी, उस दिन भी तो ये साइंस ही हुई ना, उसका दो पत्थर टकराना ये साइंस था। अब अलग बात है कि आजकल आप रॉकेट बना के कह रहे हैं साइंस है, वरना उस दिन के हिसाब से वो साइंस थी, है ना। उसने एक व्यक्ति, लेकिन कहता है कि मॉडर्न साइंस अलग चीज़ है। मॉडर्न साइंस क्या चीज़ है, वो कहता है मॉडर्न साइंस ये है कि इंसान की सोच ये बन जाए, फिक्र ये बन जाए, यानी उसका नज़रिया और अकीदा ये बन जाए कि दुनिया की कोई किताब हर सवाल का जवाब नहीं दे सकती, अगरचे वो आसमान से आई। उसने जो एक्सप्लेन किया उसको कि मॉडर्न साइंस किसको कहते हैं, कि दुनिया की कोई किताब हर सवाल का जवाब नहीं दे सकती अगरचे वो आसमान से आई हो, ऐसे ही दुनिया का कोई इंसान हर सवाल का जवाब नहीं जान सकता अगरचे वो नबी हो। इसने दो जुमले बोले, दुनिया की कोई किताब हर सवाल का जवाब नहीं दे सकती अगरचे वो आसमान से उतरी हो, और दुनिया का कोई इंसान हर सवाल का जवाब नहीं जान सकता अगरचे वो नबी हो। जो शख्स ये अकीदा रखे उसको कहा जाएगा ये मॉडर्न साइंस पे ईमान रखता है। अब समझ आ रही है, जो स्कूल पढ़ के लंबी लंबी बहसें पढ़ के जो आते हैं, अब इनको क्या लगता है कि अब मौलवी बैठेगा तो कुरान से बयान करेगा। तो ज़रूरी थोड़ी है कि कुरान में हर चीज़, कुरान तो 1400 साल पहले नाजिल हुआ था, कुरान में ज़रूरी थोड़ी है कि हर चीज़ का जवाब हो। माद अल्लाह, मैंने कहा ये सोच, ये अकीदा मॉडर्न साइंस हो सकता है, ईमान नहीं हो सकता। ये अकीदा मॉडर्न साइंस हो सकता है, ईमान नहीं हो सकता। मालूम हुआ कि आप इस्लाम का दावा करने के बावजूद, अपने आप को मुसलमान कहने के बावजूद, आपका अकीदा मुसलमानों वाला नहीं है, आपका ईमान साइंस पे है। और उसका पूरा जुमला ये है उसके बाद कि कोई किताब अगरचे आसमान से उतरी हो वो हर सवाल का जवाब नहीं दे सकती, कोई शख्स अगरचे नबी हो वो हर सवाल का जवाब नहीं दे सकता। ये ईमान रखना और ये कहना कि साइंस हर सवाल का जवाब दे सकती है, जो ये सोच रखे वो मॉडर्न साइंस मानता है। यही होता है ना, उलमा जब बयान करते हैं तो जो नहीं पढ़ा लिखा आदमी है वो तो कहता है कि जी कुरान से बोल रहे हैं, आलिम साहब तो ठीक ही बोल रहे होंगे। उसको भी वो अकीदा, उसका भी कमजोरी होता है कि बोल रहे होंगे, कुरान की बात कर रहे हैं तो मानो, है ना। वो मजबूत यकीन उसका भी नहीं होता है कि नहीं कुरान में है तो बात खत्म हो गई, फाइनल है। अकीदा वो होना चाहिए, है ना। लेकिन एक वो पढ़ा लिखा तबका भी होता है हमारे बीच में, जो कि अब ये तो आलिम साहब ने कहा ठीक है, बाकी हमारी साइंस ये नहीं कहती है, हमारी साइंस ऐसा नहीं मानती, हमारी साइंस वैसा नहीं मानती, है ना। तो ये जितने फितने हैं उनका बुनियादी पॉइंट ये है कि एक कोई आसमानी किताब हर सवाल का जवाब नहीं हो सकती, और हमारा बुनियादी अकीदा ये है वनज़ल्ला अलैकल कुरान तिबयानन लिकुल्ली शय, महबूब हमने तुम पर कुरान उतारा है जिसमें हर चीज का बयान मौजूद है। और एक बात इससे आगे की कह दूं आपसे, ये एक बड़ा साइंटिस्ट है, स्केप्टिक बड़ा है यूके का, उससे एक सवाल हुआ था कि आपका क्या ख्याल है, तो उसने कहा कि मौत क्या है, मौत क्या है, एक सवाल है ना कि मौत क्या है, कैसे होती है मौत।
अब डॉक्टर से पूछने जाए कि भाई मसलन हमारे फला रिश्तेदार एडमिट थे, मर कैसे गए, वो तो वो रीज़न बताते हैं कि जी वो अचानक से प्रेशर लो हो गया और मर गए। फिर कभी रीज़न बताते हैं ब्लड कम हो गया, जैसे एक्सीडेंट वाले को लेके जाएंगे तो कहते हैं खून निकल गया था बदन से तो मर गया। फिर किसी को सर में चोट लगी उसको लेके जाए तो कहते हैं कि सर में चोट जोर से लगी थी, दिमाग ने काम करना बंद कर दिया और उसकी वजह से बॉडी ने कॉन्टेक्ट तोड़ दिया तो मर गया। अरे भाई मरा ही आदमी, मरे के सारे तो एक वजह होगी, नहीं ऐसे कैसे होगा कि एक आदमी अलग वजह से मर रहा है, दूसरा अलग वजह, तीसरा अलग वजह से, समझ में आ रहा है। तो वो कहता है कि साइंसदानों ने मौत क्यों होती है इसके 500 से ज्यादा जवाब दिए। कोई कहता है ब्रेन की मौत होती है, कोई कहता है दिल की मौत होती है, हार्ट फेल होता है तो मौत होती है, कोई कहता है ब्रेन फेल होता है मौत होती है। 500 से ज्यादा जवाब दिए हैं मगर यकीन किसी को नहीं है। कोई मे भी वो कहते हैं हो सकता है इस वजह से होती हो सकता है इस वजह से होती हो सकता है इस वजह से। मैंने कहा तुम्हारी साइंस जहाँ बात कर भी नहीं सकती, यानी जहाँ तुम्हें खुद पता नहीं है कि होगा क्या कैसे होगा, कुरान वहाँ भी बात करता है और यकीन की बात करता है। क्यों होती है? कहा अल्लाह फरिश्ता भेजता है, रूह लेके चला जाता है, मौत हो जाती है। यानी जो तुम्हारा टॉपिक हो ही नहीं सकता उस टॉपिक पे भी कुरान तो बात करता है। जो हो ही नहीं सकता ना तुम्हारा टॉपिक, तुमने तो कब्रों में कैमरे लगा के देख लिए कि मरने के बाद सवाल कैसे होता है, मुर्दे के साथ क्या होता है, कैसे होता है, तुमने तो देख लिए ना। चाइना में एक पूरा कब्रस्तान इन्होंने ऐसा बना के रखा है ऊपर से ग्लास का, बंदे को नीचे गाड़ते हैं और ऊपर ग्लास लगा देते हैं ये देखने के लिए कि इसके साथ होता क्या है। तुमने सारे एक्सपेरिमेंट कर लिए लेकिन पता ही नहीं चल रहा ना तुम्हें तो। ओ भाई तुम तो ये नहीं पता लगा पाए अब तक कि वो जो बंदा मरता है तो आप कहते हैं रूह निकल गई, तो इन्होंने पूरी एक बिल्कुल हवा भी ना जाए ऐसी एक पेटी बनाई, उसके अंदर बंदे को रखा जो मरने के करीब था और मर गया तो सारे रिपोर्ट चेक किए कि इसके अंदर से कम क्या हुआ, कम तो कुछ भी नहीं हुआ। मैंने तुम सब लगा कि भी अभी तो रूह नहीं पकड़ पाए, और कुरान का तो टॉपिक है यस अलू नकानी रूह, महबूब ये तुमसे आके रूह के बारे में पूछते कि रूह क्या है। बोले रूह मिन अमरी रब्बी, इनसे कहो कि रूह मेरे रब का अमर है। और फिर क्या है तो वमा उती तुम मिन अल-इल्म इल्ला कलीला, और ये जितने इल्म तुम्हें फखर होता है ना कि हम हमारे पास ये इल्म है, हम साइंस जानते हैं, ये जानते हैं, वो जानते हैं, जितना तुम्हें फखर है वमा उती तुम मिन अल-इल्म इल्ला कलीला, तुम्हें इल्म जो दिया गया बहुत थोड़ा है। कितना है? बहुत थोड़ा है, इस थोड़े में तुम इतने भूलते हो, और ये जो पूरा है तुम थोड़े में समा नहीं रहोगे। हमको तो सारी हकीकतें पता चल गई, हम दुनिया भी जान गए कैसे होता है, सारा पता चल गया है, हालांकि तुमने बनाया कुछ नहीं, सूरज बनाया नहीं तुमने, सूरज के बारे में तुम तहकीक करो, रिसर्च है तुम्हारी कि इतना गर्म है, दूर जमीन से इतना दूर है, इतना करीब आ जाए तो यूं हो जाएगा, इतना दूर चला जाए तो यूं हो जाएगा। दरख्त के बारे में तुम जानते हो, तुमने दरख्त बनाया नहीं है, समझ रहे ना बात, यानी तुमने रिसर्च की है कि भाई वो बीज था तो हमने जमीन में डाला, फिर पानी डाला तो फिर मिट्टी और पानी ने मिलकर उसको बाहर निकाला, फिर सूरज की धूप लगी तो मजबूत हुआ, फिर बड़ा हुआ तो पत्ते आए, फिर उस पर फल आए, है ना। फिर तुमने ज्यादा तहकीक की तो कहा ये ऑक्सीजन छोड़ता है और कार्बन डाइऑक्साइड सोखता है, अंदर लेता है, ये सब तहकीक तुमने की, सारी रिसर्च की, मगर बनाया तुमने, किसने बनाया? वो तो हमें भी नहीं पता, हमने तो दाना डाला था, हमने तो दाना डाला था, वो कैसे इतना बड़ा हो गया तो हमें भी नहीं पता है। अल्लाह फरमाता है फरआय तुम माता हरुसून, सुभान अल्लाह, क्या तुम देखते नहीं वो जो जिसकी तुम खेती करते हो, आन तुम तजराउन हु अम नहनु ज़ारिउन, क्या तुम उगाते हो या हम उगाने वाले, लव नशाउ लजअलनाहु हुतामन फज़ल्तुम तफक्कहून, अगर हम चाहें तो उस पर बात कर दें, तुम कुछ नहीं कर सकते, पानी भी तुमने पिलाया, जमीन भी बहुत अच्छी थी, बीज भी बहुत अच्छा खरीद के लाया फिर भी नहीं उगता, और कभी बीज डाल दिया पानी पिलाना भूल गए फिर भी उग जाता है। अल्लाह फरमाता है फरमाए तुम माता रसूल, क्या तुम जो उगाते हो उसको देखते नहीं, तुम तजरा उड़ा हो, क्या तुम उगाते हो, हम अनुसारी हूं या हम उगाने वाले हैं, अल्लाह क्या फरमाता है। मैंने कहा ये जितनी तुम्हारी रिसर्च पे तुम्हें नाज है कि हम इतना इल्म रखते हैं, वो सारा इल्म है कहाँ, किस चीज का, कि वो चीज है
तुमने सिर्फ उस पर रिसर्च किए बनाई नहीं है, पर हम जिस किताब की बात कर रहे हैं उसको नाजिल करने वाला रब पूरी कायनात का खालिक है, बनाया भी उसने है, अब बताता भी वो है। यानी मुसलमानों का ईमान कुरान पे कैसा हो गया है कि भाई है कोई अरबी की किताब, अरबी अली बे पढ़ लो जैसे अभी सिटी पढ़ते हैं और अंदर देख के पढ़ने लगो, बस इतना हमारा ईमान है कुरान पे। उससे ज्यादा किसी का ईमान है तो ये है कि तिलावत की किताब है, एक रुकू पे इतना सवाब, एक अर्क पे इतना सवाब। हालांकि इसमें शक नहीं है, वाकई तिलावत की किताब, दुनिया का कोई कलाम ऐसा नहीं। आप मुझे बता दीजिए कि आप किताब छोड़ दीजिए, जो न्यूज पेपर आपने सुबह पढ़ा आप शाम को नहीं पढ़ते, पढ़ते? यानी लिखी हुई किताब के बारे में ये इंसानी रवैया है कि वो पढ़ने के बाद दोबारा नहीं पढ़ो। बहुत अच्छी किताब आपने पढ़ ली, दो मरतबा पढ़ी, बहुत अच्छी लगी, पांच मरतबा पढ़ेंगे और दस मरतबा तो हद होगी। ये क्या किताब है, क्या खुदा का कलाम है? यानी इसकी तिलावत, उसको समझना और उसके अंदर जो बातें बयान हुई है, जो जिंदगी के लिए पैगाम है, वो तो बहुत बड़ी बात है। खाली उसको पढ़ना अंदर देख के, आदमी सुबह उठता है कहता है पढ़ता हूँ, फिर दूसरे दिन उठता है पढ़ता हूँ, फिर तीसरे दिन उठता है पढ़ता हूँ, रमजान आता है कहता है खत्म करूंगा। अरे एक ही किताब है, तुम पिछले रमजान में भी पढ़ चुके हो, फिर अभी पढ़ रहे हो। अच्छा आपको नहीं समझ में आती, आप पढ़ रहे हैं ठीक है जी, आपको अरबी नहीं आती, आप ऐसे ही अंदर देख के पढ़ रहे हैं। मौलाना साहब को अरबी भी आती है, तर्जुमा भी समझ रहे हैं, सूरह फातिहा का पूरा तर्जुमा उनको मालूम है, तफसीरें पढ़ रखी है, फिर भी जितनी मरतबा पढ़ते हैं सूरह फातिहा उतनी मरतबा नया मजा आता है। ये तो किसी के कलाम में नहीं होता, मैंने कहा बंदों के कलाम में नहीं होता, ये खुदा का कलाम है। यानी इसकी सिर्फ तिलावत भी हो तो वो कमाल की है, फिर इसको समझने बंदा बैठ जाए तो क्या बात है, होता है ना ऐसा। अब लोगों को दावे हैं कि जी मौलवी पता नहीं 8-10 साल गया है कहीं मदरसे में, ना उसके पास मॉडर्न एजुकेशन है और ना कोई उसको बहुत कंप्यूटर चलाने आते हैं, ना कोई साइंस उसने पढ़ रखी है, और वो आके बैठता है ठाक से कहता है दुनिया की किसी हकीकत की बात करो हम बात करेंगे, ऐसे कैसे हो सकता है? इल्म भी तो आदमी के पास होना चाहिए। ऐसे इसलिए होता है कि वो जो जो जिस राह पे चलता है वो, हालांकि अब किसी मौलवी को भी ये दावा नहीं, बड़ा मुफस्सिर पढ़ ले उसको भी ये दावा नहीं कि मैंने कुरान के सारे उलूम हासिल कर लिए, ये दावा नहीं, जितना हम पा सकते थे उतना पाया है, वरना उसके असरार तो कयामत तक खत्म नहीं होंगे, उसके अंदर जो बातें पोषित है वो तो कयामत तक नहीं खत्म होंगी। हम तो जितना पा सकते थे उतना पाया है, उतने में ऐसा लगता है कि कायनात की हकीकतें सामने है। तो हम इसलिए नहीं कहते कि हमसे पूछो, हम बड़ा पढ़ के आए, हम इसलिए कहते हैं कि हमसे पूछो क्योंकि हम अल्लाह का कलाम पढ़ के आए। चल भाई ये है कुरान, कुरान पे इस तरह का अकीदा ना रखें जैसे मतलब पता नहीं मजहूल सा आदमी रख रहा होता है कि है बस हम पढ़ते हैं, मुसलमान हैं, मुसलमान घर में पैदा हुए तो कुरान पढ़ना है, इसलिए इस तरह का नहीं। और इस तरह का अकीदा अगर हो कि वो भाई मतलब सारे जवाब नहीं है, ये तो बस है किताब, हम मुसलमान हैं तो पढ़ते, तो फिर तो तुम्हारी मुसलमानी किस काम की, अकीदा कैसा हो है? सारे सवालों के जवाब कयामत तक पैदा होने सवाले सवालों के जवाब हमारे रब के कलाम में है। हाँ ये अलग बात है कि उसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी, नहीं समझ में आता हमें किसी आलिम के पास जाके समझना, ये अलग बात है ठीक है। अब वो तो जो जितना बड़ा आलिम हो फिर है? बंदे की अजमत किससे, बंदे का मर्तबा किस चीज की वजह से बड़ा है कि वो कुरान का इल्म रखता है, दीन का इल्म रखता है। बाकी दुनिया के इलम आप 10 साल 15 साल 25 साल पढ़ के आइए, बढ़ जाता है मर्तबा। वो 12वें 15वें साल में जो कॉलेज में यूनियन का लीडर होता है ना, वो डिग्री मिलने के बाद जाके कहीं एचआर की जॉब कर रहा होता है, तो बढ़ा के घट गया। ये जो पढ़े लिखे लोग इनको समझ में आएगी तो क्या कह रहा हूँ, यानी दुनिया के इलम पढ़ने के बाद नहीं बढ़ता, सिर्फ दीन का इल्म है कि आदमी का मर्तबा बढ़ता है। इसलिए बढ़ता है कि जब दीन का इल्म आदमी पढ़ता है तो खौफे खुदा दिल में आता है, वो आता है तो जिंदगी बदलती है, जिंदगी बदलती है तो फिर लोग उसको देखने का नजरिया बदलते हैं कि ये आदमी बदल गया है, ये झूठ नहीं बोलता है, ये धोखा नहीं देता है, ये फ्रॉड नहीं करता है, ये हराम नहीं कमाता है, भरोसेमंद आदमी है। जब भरोसेमंद होता है तो फिर मर्तबा बढ़ता है, लालची नहीं है, घमंडी नहीं है, दिखावा नहीं करता है, शो ऑफ नहीं करता है,
ये सब अच्छी चीजें मानी जाती है ना, आतिकाल से। कहीं कोई स्कूल तो नहीं पढ़ा रहा है, बल्कि वो तो ये पढ़ा रहे हैं कि लाइफ इज अ रेस, है ना, तुम नहीं भागोगे तो दूसरा तुमको कुचल के निकल जाएगा, तुमको दूसरे को गिराना है तभी तुम आगे बढ़ सकते हो। वो तो ये सिखा रहे हैं। ये सब कौन सिखा रहा है? का दीन सिखा रहा है। तो ये जो मर्तबा तुम्हारा बड़ा क्यों बड़ा? का दीन जब समझाने की वजह से, दीन पर अमल करने की वजह से। तो कोई इल्म मर्तबा नहीं बढ़ाता सिवाय दीन के इल्म के। समझ भाई, ये है कुरान। तो कुरान पे ऐसा अकीदा रखिए। हज़रत ने क्या शेर कहा है कि नाजिल हुई है उन पे किताब बयान लिकुल्ली शय, तफसीर जिसमें हर तफसीर जिसमें माँ अबर माँ खबर की है, सब कुछ आ गया। माँ कह रहा हूँ मैं सब पहले से आखिर तक सब आ गया है। कुरान तो वहाँ से शुरू करता है, अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला। आलम अरवान में हमने रूहों को जमा किया था और फिर उनसे अल्लाह ने ऐलान किया, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? तो सारी रूहों ने जब कालू बला, बोली क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। मैं अभी तो तुम एक आदमी के अंदर से निकलने वाली रूह की बात नहीं कर पाए हो कि वो कहाँ गई। और कुरान तो कहता है कि हमने सारी जमा की थी पहले, आलम अरवान में हमने सारी जमा की थी। अच्छा आप, हम आपसे सवाल पूछ लीजिए, आपकी साइंस का क्या ख्याल है, आदमी मर जाता है फिर उसके साथ क्या होता है? मर जाता है फिर तो हमारा तो मतलब वो सर दायरा ही खत्म हो गया ना, हमारी तो हद आ गई। हम तो फिजिकल लोग हैं ना, जब तक आदमी था, आंख थी, कान था, तब तक हम रिसर्च कर सकते थे। अब आंख कान ने काम करना बंद कर दिया, बॉडी रही नहीं, तो हम किस चीज़ पे रिसर्च करें? मैंने कहा जहाँ से तुम्हारा तुम्हारी बॉर्डर खत्म हो गई, अब तुम्हारे इल्म की हद आ गई, हद आ गई ना, अब तो तुम उससे ज्यादा तो बात कर भी नहीं सकते। यानी ये हम नहीं कहते कि नहीं कर सकते, उनका खुद ये कहना है कि हम उसके बाद बात नहीं कर सकते। आदमी मर गया तो अब हम क्या बात करेंगे, हमारा तो टॉपिक वो है ही नहीं, हमारा टॉपिक जिंदा आदमी है। मैंने कहा ये जो रोज लाखों लोग मरते हैं फिर इनके साथ क्या होता है, ये तो कैसे बता सकते हैं? तो मैंने कहा मरते क्यों है फिर, जब इनका मरने के बाद कुछ होना नहीं है तो मरते क्यों है, ये भी हम नहीं बता सकते। मैंने कहा जो तुम नहीं बता सकते हो क्योंकि तुम्हारा इल्म थोड़ा है, वो हम बताते हैं इसलिए कि जिस किताब को हम पढ़ते हैं उसमें हर चीज का बयान मौजूद है। चलिए अब आता है तब सूरत में, ये कुरान पर अकीदा इस तरह का होना चाहिए। वो पता नहीं क्या अकीदा हमारा, बस वो होता है कि जी चल रहा है बस, है ना, हम भी पढ़ रहे हैं और मौली साहब बयान कर रहे हैं और चल रही है दुनिया। इस तरह से नहीं होना चाहिए। इस तरह से अकीदा हो कि जो कुछ हमारी जिंदगी में जरूरत है और कायनात की जितनी हकीकतें हैं सब कुरान ने बयान कर। अब जिसका जितना इल्म है, मौला अली तो कहते हैं मैं बिस्मिल्लाह के बेके नुक्ते की तफसीर करूं तो कहीं ऊंट मिल के उसके वजन ना उठा सके। अब वो अली है जिसके लिए नबी ये कहे कि मैं इल्म का शहर वाली उसका दरवाजा है, यानी कुरान के सारे उलूम किसे हासिल है? नबी को। और नबी कहे मैं इल्म का शहर वाली उसका दरवाजा है, तो एक बंदा कह रहा है ऐसा कैसे होता है, बिस्मिल्लाह के बे के नुक्ते की तफसील लिखने बैठे तो कहीं ऊंट उसके कागज का वजन ना उठा सके। मैं तू और मैं कहते तो चलता, वो इल्म का शहर का दरवाजा कह रहा है, तो बात खत्म हो गई ना फिर। तो वो फिर जिसका जितना मर्तबा है वो फिर उस हिसाब से बात करता है। चलिए अब अल्लाह क्या फरमाता है देखें, एक सूरत कुरान की, छोटी सी एक सूरत भी जिंदगी गुजारने के लिए काफी होती है। छोटी सी कह रहा हूँ, वल असर कह रहा हूँ मैं, इन्ना अतैना कह रहे हैं हम, है ना, जिंदगी आ गई उसमें, खाली उतनी समझ में आ जाए ना, फिर आदमी को मजा नहीं आता, कहता है ठीक है जी मर जाना है, जिंदगी में कुछ रखा नहीं, उसको समझ में आ जाती है, पर जिंदगी गुजारने का तरीका उसको समझ में आया। एक सूरत में, सिर्फ एक सूरत की बात कर रहा हूं, क्या फरमाता है अल्लाह देखिए, अलहाकुम तकासुर। अब ये बाकी की सात आयत है ना, वो तो इससे आगे का बहुत ऊपर का मकाम होगी, ये एक आयत इतनी है कि पूरी रात इस पे बयान करे तो खत्म ना हो, पूरी रात। ये तो हम जैसे जाहिलों का मामला है कि हम पूरी रात बोले तो कुछ ना हो, खत्म ही ना हो मौजू। तो जो साहिब इल्म है ना, जिनको अल्लाह ने इल्म दे रखा है, वो जब बोलने पे आए तो क्या हजारों सफे इस पे एक आयत पे लिख जाए। क्या फरमाता है, अल्हाकुम तकासुर, अल्हाकुम तुमको गाफिल कर दिया, गफलत में डाल दिया, किस चीज में? अत्तकासुर, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा की तलब में,
किसी में ज्यादा से ज्यादा मौत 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 मौत। अब तो आपको एडे भी वो दिखाई जाती है, ये दिल मांगे मौत और दीजिए साहब, है ना, यानी हद हो गई, जो चीज खाने के बाद पी जाती है उसमें भी मौत चाहिए, है? यानी वो होती है इसलिए कि भाई आप खाना खा चुके, एक गिलास पानी की जगह बची है तो उसमें ये पी लीजिए, उसमें कहा जा रहा है मोर लीजिए आप ज्यादा। अल्लाह क्या फरमाता है, अल्लाहुम तकासु, तुमको गाफिल कर दिया। किस चीज ने गाफिल किया? ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा की तलब ने। तो देखिए 1400 साल पहले नाजिल हुई है ना, उस वक्त इतने लोग ज्यादा ज्यादा वाले नहीं थे, उस वक्त की क्या बात करते हैं, अभी 50 साल पीछे जाइए तो इतनी हया ही नहीं थी जिंदगी में, इतनी हया ही थी अभी 50 साल पहले। वो आदमी सुबह उठता था, खेत जाता था, अपना खेत जोता, दो रोट टाइम की रोटी जितना हो गया आके सो जाता था, है ना। यानी कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था ना बढ़ाने का, कि मतलब दुकान बड़ी करनी है या मकान लंबा करना है या मकान को बहुत बड़ा बनाना है या प्रॉपर्टी बड़ी करनी है, कोई कॉन्सेप्ट था 50-60 साल पहले? कुछ नहीं था। हमारे बाप दादा तक की आदत थी, खाया पिया, अच्छा काम हुआ तो किया, बुराई से बचे हो जाके सो गए, बात खत्म, फिर दूसरे दिन उठेंगे। ये तो हमारी दुनिया में इनकलाब आया है ना, ये जो मटीरियलिस्टिक दुनिया है और मशीनी दुनिया, मैकेनिज्म, मैकेनिकल रिवॉल्यूशन कहते हैं कि अब कंपनियां आएंगी, है ना। देखो ये भी अपनी दुनिया के बारे में हम क्या जानते हैं, अब उस जमाने में कितने लोग रहे होंगे ऐसे जिनको ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा कितने लोग रहे होंगे। नहीं भाई, कुरान क्या कहता है, तुमको ज्यादा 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 की तलब ने गाफिल कर दिया। अब कोई कह सकता है कि ये 1400 साल पहले उतरी थी? ये तो ऐसा लगता है कि आज ही के लिए बयान हो रहा है। मैं यही खुदा का कलाम, जिस दिन पढ़े, जब कयामत तक जब कोई पढ़े उसे लगेगा आज मेरे लिए नाजिल हुआ, आज मुझे ये कहा जा रहा है, जिस दिन जब कोई पढ़े। अबे हुआ क्या, देखिए पहले क्या होता था, ये जो तो दुनिया बदली ना आपकी थोड़ी सी, उसको समझिए, पानी दे दीजिए बीच बीच में जिसको पीना उसको, सब उससे कुछ बदलना कम रहेगा, मैं थकान होगी सबको। चलिए दुनिया क्या बदली हमारी, पहले क्या था कि जो चीजें थी इंसान उनको इस्तेमाल करता था, बनाता कुछ नहीं था, बनाता कुछ नहीं था, जो चीजें थी उनको इस्तेमाल करता था, ये होता था। मिसाल के तौर पर दूध, पहले कहीं आपने दूध का प्रोडक्ट देखा था? बहुत पहले नहीं कह रहा हूं मैं, आपके बचपन की बात कर रहा हूं। प्रोडक्ट नहीं होता था, घर घर जानवर होते थे, यानी शहर में है तो 5-6 जगह बड़े जानवर के लोग होते थे जिनके पास जानवर होते थे, फिर उनके यहाँ दूध दुआ जाता था और वो दूध लोग खरीद के घर लाते थे, यही होता था। गोश्त, गोश्त की कहीं कोई क्या कहते हैं उसको, फैक्ट्री नहीं होती थी, बूचड़ खाना आजकल जिसको कहे वो नहीं होता था। जानवर है कोई खरीद के लाया, उसको जरूरत पड़ी उसने काट दिया, या लोगों को जरूरत हुई तो उन्होंने कहा भाई आपका जानवर दीजिए, काटा खरीद के खा लिया। सब्जी है तो वो इस तरह से नहीं होता था कि जी मतलब मुझे 500 किलो प्रोडक्शन तैयार करना है तो मार्केट में माटी मार ले, ये नहीं होता था। पैदा हुई तो उस हिसाब से, मेरे यहाँ गेहूँ ज्यादा हुए हैं तो वो आप ले जाते थे, आपके यहाँ चावल ज्यादा हुए तो मैं ले आता था, किसी के यहाँ बैगन हुए हैं तो बैगन की सीजन में बैगन मिल जाते थे, टमाटर की सीजन में टमाटर मिल जाते थे, फलों का भी यही रहता था। यानी कोई बाकायदा उसकी डिमांड एंड सप्लाई और बाकायदा बनावट और प्रोडक्शन ये चीजें नहीं थी, सब जैसा जो होता था मिल जाता था और इस्तेमाल करते थे। हाँ हमारी दुनिया बदल गई, हमारी दुनिया बदल गई, और बदली भी कैसी, देखो हमारी सोच भी बदल गई उसके साथ साथ, यानी वो दुनिया तो बदली लेकिन साथ में हमारी सोच बदलेगी कैसे जरा देखिएगा। अब जब आप दूध लेने जाते हैं, कहाँ लेने जाते हैं, किसके घर बकरी है, किसके घर भैंस है? अच्छा एक बात और बताइए, वो जो बकरी वाला है या वो जो भैंस वाला है वो दूध बेचता है? नहीं बेचता।
हालांकि दूध आपको चाहिए, बेचने की गरज उसको है ना, आप उसके पास खरीदने जाते हैं ना वो आपको बेचने आता है, तो फिर दूध जाता कहाँ है, कहाँ प्रोडक्शन के लिए जाता है, फिर वो पैक होगा, फिर वो थैलियाँ आएंगी, फिर वो दुकान पे आएगी, फिर आप कहाँ से लेंगे या दुकान से लेंगे, यानी वो जो लेन देन थी वो तो खत्म हो गया, अब तो सिर्फ प्रोडक्शन रह गया, आपको चाहिए तो भी वो नहीं देगा, उसको बेचना है तो भी नहीं बेचेगा, कहाँ से लेंगे, कहाँ वो कंपनी को देगा, कंपनी आपको देगी, यही हो रहा है ना, नहीं बदल गया। अच्छा, ऐसे ही फल पहले क्या होता था कि मिसाल के तौर पर आपके आम के कैरी के दरख्त थे मैंगो के गांव में, तो पूरा बगीचा होता था, लोग आए तोड़ा, या जिस दिन उतार रहे सब जमा हुए, भाव तय हुआ, बेचा, खत्म हो गया। अब क्या होता है, आपके बगीचे की कैरी आपको नहीं मिलती, दूसरे की तो छोड़ दीजिए, आप पूरा उतार के लाए, उसका भाव मार्केट में लेके गए, वहां बेचा, और फिर आप घर आते और सुपर मार्केट जाते और वहां जाके पूछते भाई कैरी का क्या भाव है, यही होता है ना, यानी आप वो प्रोडक्शन हो गया। अच्छा, इससे भी ज्यादा हैरत की बात बताऊं, हमारी अकलें कहां चरने चली की समझ नहीं आती। अब आज के जमाने में मान लीजिए, आज के जमाने में आप मिसाल के तौर पर आप बर्तन लेके निकले कि उसकी आप पकड़िए, उसके यहाँ से दूध लेके आओ, रास्ते में ये साहब मिल गए, कहाँ चले दूध लेने, कहाँ पे, अरे वो उसके यहाँ बकरी है, उसके यहाँ दूध, क्या पुराने जमाने की बातें करते हो, नया जमाना है, मॉडर्न आदमी हो, पैसे है, सहूलत है, सब है, वहाँ दुकान पे सामने थैली खरीदो जाओ, खत्म करो, क्या बेवकूफी बात, यानी जो असल खरीदने जा रहा है वो बेवकूफ है और जो प्रोडक्ट लेने जा रहा है वो मॉडर्न है। ऐसे आपका अपना आम का दरख्त है कैरी का, आप ऊपर चढ़ के आराम से एकदम पकी हुई कैरी तोड़ के वहां बैठ के खा रहे, एक बंदा है क्या चाहिए, जानवरों जैसे तरीके से खाते हो, यही करते हैं ना, अब हम नए दौर में मॉडर्न लोग हैं, ऐसे थोड़ी खाया जाता है, तो फिर क्या करें, वही आप गए कहाँ सुपरमार्केट, वहां वो सेल चल रहा है कि भाई समर है तो कैरी का सेल है, आम का सेल है, वहाँ लाइन लगी हुई है किलो किलो लेने के लिए, और वहाँ आप खुद भी खड़े हो, दूसरे खड़े हो, हाँ ये मॉडर्न लोग, हाई फाई, कैसे आप शानदार जिंदगी गुजारते हैं सुपर मार्केट में खड़े आम खरीद, तो हमसे जो 50 साल पहले की दुनिया थी वहाँ कोई प्रोडक्शन नहीं था, हमारी दुनिया में प्रोडक्शन आ गया, अब प्रोडक्शन आया तो तकलीफ क्या हुई, पहले क्या था कि मेरे यहाँ बकरी ने दूध दिया तो बेचा, नहीं दिया तो सो गया मैं, और प्रोडक्ट में क्या है कि बना रहा है मुझे, तो बेच आया कि नहीं आया, मिला कि नहीं मिला, मुझे आगे सो थैलियां देनी है, मैं कहां से दूंगा, देनी तो है, समझ रहे हैं, बनाओ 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 बनाओ, अब केमिस्ट्री ने दरवाजा खोला भाई, मिल में कीमिया, ये दो केमिकल मिलाओ तो ये बन जाएगा, ये तीन केमिकल मिलाओ तो ये बन जाएगा, ये चार केमिकल मिलाओ तो गोश्त का टेस्ट आएगा, ये दो केमिकल मिलाओ तो पाइनएप्पल का टेस्ट आएगा। अब आप जो भी पूरे रमजान पाइनएप्पल के और रोज के और इसके जूस पी के आ रहे हैं, वो कहीं उसमें कहीं रोज का पत्ता भी था, कुछ नहीं था, वो दो केमिकल से मिला के रोज का फ्लेवर बन गया था, कहीं पाइनएप्पल कोई निचोड़ नहीं गया था, वो एक बोतल है उसमें दो फॉर्मूले जमा करके पाइनएप्पल का टेस्ट बनाया और उसकी बोतल भर के आपको थमा दी, अब आपके घरों से वो नींबू निचोड़ के शरबत बनाने वाला रिवाज ही खत्म हो गया, वो बॉटल लाओ डालो बना के पियो, समझ आ रही, कुरान क्या कह रहा है, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा की तलब ने तुम्हें धोखे में डाल दिया, गफलत में पड़ गए, भूल गए तुम सब कैसे, अब वो जो प्रोडक्ट कर रहा है, वो जो प्रोडक्ट कर रहा है उसकी तलब है कि मैं 100 थैली क्यों बेचूं जब मैं बना सकता हूं घर में बैठ के, बाजार बेचेंगे कल से, वो जो नीचे डिस्ट्रीब्यूटर है वो सोचता है 100 थैली बेचने में 1-1 रुपया मिलता है, 1000 बेचेंगे तो 1000 मिलेंगे, उससे नीचे जो बंदा है जो लेके आ रहा है वो कहता है कि दूध क्यों लेने जा रहा है, जब जरूरत पड़ेगी दुकान से जाके 1 थैली ले आएंगे, तो पूरी जिंदगी का जो प्रोसेस था नीचे से ऊपर तक वो चला गया, मोर एंड मोर, मोर एंड मोर, मोर एंड मोर, उसको ज्यादा बनाना है, उसको ज्यादा बेचना है, तो उसके लिए वो क्या करेगा कि ज्यादा खरीदो, ये जो हमारी दुनिया तो कचरे से ही तबाह हो जाएगी, आपको क्या लगता है, ये जो हमारी दुनिया है ना वो तो कचरे से ही तबाह हो जाएगी,
ये 10 साल बाद वो तो आईफोन वाला माना है कि हम सी चार्जर बनाएंगे। 10 साल से मूवमेंट चल रही है मोबाइल कंपनीज की, कैसे सीरीज का कचरा वो होता है जो रिसाइकलेबल नहीं होता, दोबारा उसका कुछ नहीं हो सकता। आपका चार्जर टूट गया, आपने फेंक दिया, उसका क्या करेंगे? तो वो कचरा दुनिया में बढ़ गया। तो इन्होंने कहा ऐसे चार्जर बनाओ जो हर फोन के सेम होता है कि कचरा कम निकले। तो 10 साल बाद तो वो माना है कि हम सी देंगे, तो हमारी दुनिया तो खाली कचरे में ही डूब जाएगी। किसके कचरे में? ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से जब ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट लाओगे तो ज्यादा से ज्यादा कचरा निकलेगा, वो कचरे में ही डूब के मर जाओगे तुम। अल्लाह क्या कहता है? अल्लाह ज्यादा से ज्यादा की तलब ने तुम्हें गाफिल कर दिया, भूल गए तुम ये हमेशा नहीं रहना है। वो भी भूल गया जो ऊपर बना रहा था कि वो 2 केमिकल से तुम बना लोगे, रोज के 100 नहीं 1000 बेच लोगे, 5000 बेच लोगे, मगर 5000 रोज बेचने के बाद भी मर जाओगे। वो दुकान वाला भी भूल गया कि रोज रोज की 5000 थैलियां बेचने के बाद भी मर जाओगे। हम भी भूल गए कि हम कितना खरीद के लाए। अब खरीदने में लोगों की सोच बदल गई। पहले क्या होता था, देखो मुफलिसी कोई बढ़ नहीं गई, न इतना ज्यादा कोई बहुत बड़ा बवाल आ गया, आफत आ गई, हमारी मेंटालिटी बदल गई। पहले क्या होता था, पहले से बोला 10-15 साल पहले, बहुत पहले नहीं कह रहा हूँ, 100-150 साल पहले, 10-15 साल, मसलन आपको साबुन की जरूरत होती थी तो आप क्या करते थे? वहां दुकान पे जाते थे, एक साबुन लेके आके नहाना शुरू करते थे, फिर वो जो खत्म होता था तो दूसरा तोड़ के जाके ले आके शुरू करते, यही होता था। अब क्या होता है, अब बल्क में आते हैं, 4 के साथ 2 फ्री, 5 के साथ 1 फ्री। अब 5 आप खरीद के लाए, पड़े तो 5 और 5 नहाएंगे 5 से, नहाना कितने से? 1 से। अब आप देखो ऑफर थी हजरत, कैसी ऑफर थी, का 10 रुपए का 1 साबुन था और 4 साबुन 30 रुपए में दे रहे थे, तो 10 रुपए का फायदा हुआ। मैंने कहा आपको कितने की जरूरत थी, 1 साबुन की वो कितने में मिलता, 10 रुपए में, तो 20 रुपए का नुकसान हुआ। वो 20 जेब में होते कहीं भी खर्चा कर दे। अब हमने क्या किया, ज्यादा से ज्यादा मकान बनवा रहे हैं तो मेहमान आएंगे वो कहाँ रुकेंगे, उनके लिए कमरा बना दो। वो रिश्तेदार आएंगे वो कहाँ रुकेंगे, उनके लिए कमरा बना दो। वो दामाद आएगा वो कहाँ रुकेंगे, उनके लिए कमरा बना दो। अब 35 लाख का मकान पहुंच गया 2 करोड़, और बुड्ढा बुड्ढी सोएंगे 1 रूम में। क्या है हमारे अंदर तलब पैदा कर दी गई और कुछ नहीं है, हम इसमें बर्बाद है। हमारी तलब बढ़ा दी गई क्योंकि उनका प्रोडक्शन ज्यादा है, वो जितना प्रोडक्ट करेंगे उतना ज्यादा उनको बेचना है, और बेचेंगे कहाँ जब तक हमारी तलब नहीं बढ़ेगी। तलब किस बढ़ाई गई हमारी, अब हमारी तलब है, साबुन भी हमको ज्यादा चाहिए है ना, ऑफर में चाहिए। मोबाइल किसको चाहिए, सबको, किस काम के लिए चाहिए, बात करने के लिए, व्हाट्सएप चलाने के लिए, फेसबुक चलाने, बहुत चला लिया, यूट्यूब चला लिया, इससे आगे कोई बंदा चला रहा है तो ChatGPT चला रहा है, ठीक है, वीडियो एडिटिंग कर रहा है, बस है ना। एक कंपनी तो रोज 1000 फोन बना रही है, यहाँ आप कहने जाते हैं कि भाई हमको जरूरत है आप बनाइए, वो बना रही है, उसको बेच रहे हैं। अब आपको भी हुकुम बनाया जाता है कि हमारा 201 मेगापिक्सल का कैमरा आ रहा है, इससे पहले वाला कितना लगा, 175 मेगापिक्सल का, 175 और 200 में क्या कोई खास डिफरेंस नहीं, बस 200 मेगापिक्सल दे रहे हैं आप, पुराना लग को लाओ नया दे दो, यही हो रहा है। आपकी तलब बढ़ गई और हर आदमी के अंदर लालच आ गई ज्यादा की, पैसे मेरे पास ज्यादा हो, फोन ज्यादा हो, गाड़ियां ज्यादा हो, प्रॉपर्टी ज्यादा हो, पहचान ज्यादा हो, शोहरत ज्यादा हो, यही ना है, है? नीचे सारे मौलवी भी पहचानते हो, सारे पॉलिटिशियन भी पहचानते हो, हर फील्ड में मेरी पहचान हो, जहां चाहूं मेरा काम निकल जाए। अरे मैंने कहा ऐसे नहीं होता, जो दीनदार होता है खाली दीनदार ही होता है, ऐसे थोड़ी होता है कि मौलवी भी पहचानते हो, डांसर भी पहचानते हो, सिंगर भी पहचानते हो, अभी हमको सारे मौलवी पहचानते हैं। मैंने कहा इस पहचान का कोई मतलब नहीं है, ये मतलब तब निकलता जब सिर्फ उलमा पहचानते तो कहा जाता तू दीनदार है। हाँ जरूरत भर लोग पहचान, ठीक है, जिंदगी की जरूरत है। अब ये भी नहीं कि मतलब कोई आपको दुनियादार जानता ही नहीं, वो जाने आपकी जरूरत से जाने, अब तो उसमें भी कसरत हो गई ना, मोर एंड मोर सब जानते हो मुझे, उसमें भी आपको एक लॉलीपॉप दे दिया गया ना, रील बना के डालो आप वायरल हो जाओगे, वायरल होना क्या है, ये कसरत ही तो है। किस चीज ने तुम्हें गाफिल किया, ज्यादा से ज्यादा की तलब ने, ये अल्लाह का कलाम। एक जुमले में तुम्हारी जिंदगियां समट गई, एक जुमले में
और एक जुमले में खाली एक आदमी की नहीं, पूरे इस जमाने का पूरा माहौल बयान हो गया। तुमको गाफिल किया किस चीज, ज्यादा से यही होता है ना, मर जाता है आदमी, पता ही कहाँ चलता है। एक ईएमआई खत्म नहीं हुई फ्रिज की, मोबाइल की चालू हो गई, वो खत्म नहीं, ये मिडिल क्लास का है। अपर क्लास का हाल क्या है, होम लोन खत्म नहीं हुई कि बिजनेस लोन शुरू हो गई, यही चल रहा है। वो खत्म, दूसरा, वो खत्म, तीसरा, है ना। अच्छा, ये बिल्कुल बुरा भी नहीं है ज्यादा से ज्यादा चाहना, बुरा है दुनियादारी हो तो, है ना, दुनियादारी हो तो बुरा है, है ना। वरना ज्यादा से ज्यादा कमाना, ज्यादा से ज्यादा हलाल तरीके से हासिल करना, ये कोई मना नहीं है, ये मना भी नहीं है, और मतलब ऐसा भी नहीं है कि मतलूब नहीं है। आप मुसलमान हैं, हलाल तरीके से ज्यादा कमा सकते हैं, कमाइए फराइज की पाबंदी के साथ, वाजिबात की पाबंदी के साथ, जितना कमा सकते हैं कमाइए, लेकिन मालदार होने के लिए मत कमाइए। देखो एक बात बताऊं, बहुत पते की बात है, लोग कहते हैं मौलवी पागल है, हम पागल ही है तो हम क्या है ना। अब हमको आप पागल लगते हैं तो आप हमें, हम आपको पागल लगेंगे, सीधा सीधा हिसाब है, उसमें क्या नहीं बात है, यही होता है ना। वो हमको शिकायत भी नहीं है, मतलब आज हालत ये है जमाने में, देखो इंफॉर्मेशन में भी कितनी कसरत होगी, पहले कितना जानना होता था आदमी को, पहले तो घरेलू इल्म होते थे कि मतलब बड़ों का अदब घर में सिखा देते थे, कपड़े धोना और दूसरी जरूरी चीजें जो जिंदगी में काम आती है वो सब घर में सिखा दी जाती थी, है ना। फिर ज्यादा होता था तो स्कूल में कुछ थोड़ा बहुत पढ़ा लेते थे, लिखना पढ़ना आ जाए उतना, कुछ दीनी तालीम हो जाती थी, और बाकी क्या करता था आदमी, अच्छी अच्छी चीजें जान के जिंदगी गुजार देता था, है ना। ये इंफॉर्मेशन का, नॉलेज का या एजुकेशन का एक ये था सर। अब क्या है, एक तो वो लीगल जो प्रोसेस है वही खत्म नहीं होता है। वो अकबर इलाहाबादी ने कहा था ना कि उसको सास ना मिली जिसके पास डिग्री नहीं थी, यानी हम ऐसे दौर में जी रहे हैं कि शादी होने के लिए भी डिग्री चाहिए, यानी लड़का और लड़की ये कह रहे हैं कि हम अभी पढ़ रहे हैं इसलिए शादी नहीं कर सकते। भाई खुदा के बंदो, कौन सी तालीम है कि जो शादी नहीं करने दे रही, और तुम शादी ना करके भी कौन से कुंवर रहे थे वहां जाके कॉलेजों में, है वहां कोई मतलब पाकीज़ा माहौल तो उन्होंने बना नहीं रखा कि सेपरेट तालीम है जी, पर्दे करवा रहे हैं तो बुरके पहन के आ रहे हैं, वो तो कह रहे हैं मखलूक को एजुकेशन, मखलूक तालीम दीजिए, है ना। उसकी सारी तबाही आपके सामने, हमारे बंदों को भी धुन चढ़ी हो, हम पीछे ना रह जाए। बेटी पढ़ाओ, क्या वो बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, मैंने कहा नहीं, बेटी को इस्लाम पढ़ाओ और बेटी बचाओ, क्या बेटी बचाओ, पढ़ाओ बेटी बचाओ, है ना। इतना पढ़ने के बाद भी तो तुम सोनोग्राफी करवाने जा रहे होते हो कि लड़का हो रहा है कि लड़की हो रही है, तो क्या पढ़ा तुमने, वो एजुकेटेड माँ खुद जा रही होती है, है? और तुम तो अभी लकीर के फकीर हो यहाँ, वो जिनको अपने आपको मॉडर्न कहते हैं, अमेरिका में, यूके में पूरी कैंपेन चल रही है एबॉर्शन को लीगल करवाने की, चल रही है ना, और बाकायदा उसमें सांसद तक फीमेल शामिल है कि जी एबॉर्शन को लीगल कर दें, और वो भी एबॉर्शन वो नहीं जो 4 महीने पहले का है, 4 महीने बाद के एबॉर्शन को लीगल करवाने की पूरी डिबेट चल रही है। तो ये तुम पढ़ी लिखी औरत है, ये क्या कर रही है, अपने बच्चे मार रही है, क्यों मार रही है। तुम तो कह रहे थे हम पढ़ा रहे हैं, हम अच्छा इंसान बना रहे हैं, अच्छा इंसान जाने लेता है, और वो भी उसकी जो पैदा भी नहीं हुआ है। तो तुम आज बेटी पढ़ाओ, बेटी पढ़ाओ, क्या पढ़ाओ, पढ़ा के भी तुम बच्चे मरवा रहे हो, और वो जाहिल जमाने जाहिलियत में 1500 साल पहले भी बेटी पैदा होती थी जिंदा मार देते थे, तुम जिंदा होने से पहले मार देते हो, फर्क तुम में और उनमें कोई नहीं है। हाँ फर्क हमने पैदा किया कि हमने इस्लाम दिया तो बेटियों को इज्जत मिली। तुम्हारा PhD लेवल का बंदा लेके आओ, अपनी बहन को हक नहीं देगा। हमारा इस्लाम पाबंद करता है कि भाई बहन को हक ना दे, जितना बड़ा गुनाह नमाज ना पढ़ना है, जितना बड़ा गुनाह जकात ना देना है, उतना बड़ा गुनाह बहन का हक ना देना है, फर्ज है। हमने बेटियों को हक दिए, मैंने कुछ नहीं है, वुमन एम्पावरमेंट, नारी शक्तिकरण चल रहा है साहब, वो भी बेचारी बेवकूफ बने जा रही है। हमको बाहर घूमने दो, हमको पर्दा नहीं करना है, हमको मेकअप करना है, हमको ये करना है, हमको वो करना है, कुछ करने की जरूरत। तो मैं क्या कह रहा था, इल्म में भी इंफॉर्मेशन में भी बहुत बहुत कसरत हो। अब पहले ही क्या होता था, जरूरत की चीजें इंसान जानता था,
जिंदगी गुजारता है मर जाए। अब क्या है, अब साहब आपको रोनाल्डो के गोल भी याद होने चाहिए, विराट कोहली के सेंचुरीज भी याद होनी चाहिए, है ना, कितने क्रिकेटर में कौन कितना बड़ा लेवल का है वो भी पता होना चाहिए, फिर पॉलिटिशियंस की पूरी जिंदगियां भी मालूम होनी चाहिए कि हमारी फला पार्टी के इतने पॉलिटिशियन हैं, फला पार्टी के इतने हैं, फिर लोकल लेवल पे आपको प्रोडक्ट की भी इल्म होना चाहिए, मोबाइल की इतनी कंपनियां हैं, आईफोन हाई रेंज में आता है, इंटरनेट लो रेंज में ये आता है, इतना अब इतना जानने जाएगा तो जिएगा कब। मोर एंड मोर एंड मोर एंड मोर, अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, जो जानना था वो साइड में रह गया। बात कैसे करनी है, अब्बे से कैसे बात करनी है, माँ से कैसे करनी है, घर में कैसे रहना है, औलाद की तरबियत कैसे करनी है, भाइयों के साथ कैसा सुलूक करना है, रिश्तेदारों के साथ क्या करना है, माल है तो ज़कात कैसे निकालनी है, नमाज का वक्त हो जाए नमाज, ये जो ज़रूरी चीज़ें वो साइड में रह गई, और अब आदमी बंदा बैठ के स्कोर देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, जैसे वो ओरिजिनल दूध गायब हो गया ना, प्रोडक्ट पे बिक रहा, ओरिजिनल इल्म भी बिक गया। अब लोगों को घमंड होता है अख्तर उलमा के साथ, मौलवी क्या जानता है, हमको पता है, क्या पता है आपको कि उसने बैट से बॉल को 100 मरतबा मारा, ये पता है आपको, आपकी औकात ये है इंफॉर्मेशन की, है उसने फुटबॉल को इतनी लातें मारी है तो वो गोल जाली के अंदर गया इतनी मरतबा, इसका नाम आपने गोल रखा, कहते फलाया फुटबॉलर के इतने गोल इतने गोल इतने गोल, उसके 100 गोल से तेरी जिंदगी में क्या फर्क पड़ा, एक पैसे का फर्क नहीं पड़ा, ऊपर से अपना टाइम जाया किया बॉल है। तो ये जो सारी गफलत है क्यों है, ज्यादा करना क्या है, लिमिटेशंस लाओ, क्या करना है, लिमिटेशंस लाओ, लिमिटेशन लाओगे तो जिंदगी में सुकून आएगा खुद ब खुद। हाँ बुरा नहीं है, लेकिन कब बुरा नहीं है, जब लालच ना हो कि मैं बड़ा हो जाऊं, मेरे पास बहुत आ जाए, लोग बड़ा गए, ये लालच के साथ है तो ये बुरा है, और इस लालच के बगैर सिर्फ ये है कि जितना ज्यादा कमाऊंगा उतना ज्यादा मुसलमानों के काम आएगा, उतना ज्यादा दीन के काम आएगा। अब ये जो है, तुम्हारी दौलत कुछ भी नहीं है, अब्दुलरहमान बिन औफ जितने मालदार थे तुम सोच भी नहीं सकते, उस्मान गनी जितने मालदार थे तुम सोच भी नहीं सकते, इतने मालदार होने के बावजूद गनी है, सही भी नहीं गनी है, सखावत नीचा कर जाए गनी उससे भी बड़ा मकाम होता है। बहुत सारे फर्क हैं, एक फर्क बयान कर देता हूँ, सखी और गनी, सखी भी उसको कहते हैं जो माल देता है, गनी भी उसको कहते हैं जो देता है, लेकिन दोनों में फर्क है, सखी छोटा है, गनी उससे भी बड़ा है, और उस्मान क्या है, गनी है, इतना माल है, मालदार नहीं, मालदार नहीं है, क्योंकि माल की लालच नहीं, माल है, माल की लालच नहीं है, समझ आ रही, बटोरने की लालच नहीं है, जो है वो भी वो तो देने के चक्कर में, भाई अल्लाह का बंदा है तो दे दूं, तो उस्मान इतना माल हो कि भी क्या है, गनी। चलो ये फिर कभी बयान करेंगे, सखी और गनी क्या है, अल्हाकुम तकासुर, तुमको गाफिल रखा किस चीज, ज्यादा से ज्यादा की तलब, ये बयान किया कि किससे गाफिल रखा, ये तो खाली ये बयान हुआ कि तुमको गाफिल रखा, और किसने रखा, ज्यादा से ज्यादा की तलब ने, है किस बात से गाफिल रखा, इसका बयान समझ आ रही, किस बात से गाफिल रखा, यानी सोने से गाफिल रखा, या पढ़ने से गाफिल रखा, इल्म हासिल करने से गाफिल, किस चीज से गाफिल रखा तुम, किस चीज से गाफिल रखा, का हर उस चीज से तुम्हें गाफिल रखा जिससे दुनिया और आखिरत की कामयाबी तुम्हारी हो सकती थी, हर उस चीज से तुम्हें गाफिल रखा, अल्लाह की मारिफत से गाफिल रखा, मौत की मारिफत से गाफिल रखा, कब्र के हालात से गाफिल रखा, हशर में कयामत के दिन सवाल जवाब होने हैं, इससे तुमको गाफिल कर दिया। अब जब तुम हर बात से गाफिल हो गए, अब तुमने क्या किया, एक दूसरे को नोचना शुरू किया, वो सोचता है मैं बड़ा मालदार बने, वो सोचता है मैं बड़ा मालदार बने, तबाही आ गई, कुछ बचाए दुनिया में, वो कहते हैं क्या कहा है उसने कि कहते हैं कि कयामत के दिन नफसी नफसी का आलम होगा, कोई किसी को पूछता नहीं होगा, मगर ताज्जुब है कि ये तो आज भी ये सिलसिला तो उरूज पे पहुंच गया है। अब तो एक बात बोलो, बड़ा जुमला कह रहा हूं, सगा बाप दुकान पे आता है ना, तो ये जो बिजनेस पढ़ के आया है ना स्कूलों से, सगा बाप दुकान पे आए तो बाप नहीं है, कस्टमर है। वाकई आप देख ले, मतलब क्या औकात है यार,
मेरा आका तो फरमाया अंत वो मालू करी अभी तेरी और तेरे माल की हैसियत क्या है, तू भी तेरे बाप का, तेरा माल भी तेरे बाप का। क्या फुकार इससे मसला लिया है कि बेटे ने माल कमा के घर में रखा था और बाप आया हो बगैर पूछे उसने खर्चा कर दिया, बेटा है मैंने देने के लिए रखे थे आपने क्यों खर्चा कर। फुकार कहते हैं वो ये नहीं पूछ सकता क्योंकि जो उसने कमाया वो भी बाप का ही है। मेरे आका का एक जुमला है अंता व मालू कल अभी, तू भी तेरे बाप का है, तू पैदा खुद नहीं हुआ है तेरे बाप से हुआ है, तो तू जो कमा के लाए वो तेरा कहां से, वो भी तेरे बाप का है। अब कयामत आ जाए और इस एक जुमले से ज्यादा कोई बाप की अजमत बता दे, तुमने तो बाप को भी कस्टमर बना के छोड़ा है। धंधे में कोई पहचान नहीं, कोई रिश्तेदारी नहीं। ये नारे हैं साहब आज की दुनिया, ये सब क्यों हुआ, गाफिल कर दिया तुमको, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा आने दो बस। चलिए अल्लाह मुत्तकासुन, मैं क्या कह रहा था कि एक आया भी साथ आए थे पीछे हैं, क्या बयान करो, कहाँ से बयान करो, ये अल्लाह का कलाम है। अब लोग कहते हैं मौला अली एक नुक्ते में कैसे लिख देते। मैंने कहा वो भी उन्होंने जो कहा कि एक नुक्ता लिखूं तो बहुत सारे वोट मिलके ना उठा पाए, वो भी हमारे हिसाब से कहा, बाकी वो जितना जानते होंगे उसकी कोई हद भी नहीं होगी, क्या हम समझेंगे यहाँ बैठ के। जब मौला अली साइंस पढ़ने गए थे तो फिर एक नुक्ते की तफसीर में इतने वोट कहाँ से भर जाते है? क्या पढ़ा था, अल्लाह का कलाम है, और इतने क्यों बढ़ जाते हैं। मैंने कहा हमने अपने उस्ताद से 1400 साल बाद पढ़ा है तो घंटे घंटे गुजर जाते एक एक आयत में, तो अली ने तो खुद रसूलुल्लाह से पढ़ा है, और रसूल कौन है जिन पे नाजिल हो रहा है, और वो कुरान पढ़ा सुना भी रहे हैं समझा भी रहे हैं, तो फिर वो अली बिस्मिल्लाह के बे के नुक्ते में बात करे तो क्या है? तो बुरा भी नहीं है, हर चीज में कसरत में आना बुरा नहीं है। किस चीज में बुरा है, मुफस्सिरों का इमाम इमाम राजी लिखते हैं कि दुनिया और उसकी लज्जतें और उसकी शहवतें और उसकी ख्वाहिशें उसमें कसरत चाहना, ज्यादा से ज्यादा चाहना, ये बुरा है। और अच्छी बातें, अच्छे अखलाक, ज्यादा इल्म, इल्म नाफे, दीन का इल्म, दीन के लिए खर्च करना, माँ बाप का अदब करना, अच्छा उसने सलूक करना, लोगों के साथ भलाई करना, ये जो अच्छी चीजें हैं उसमें का ये जितनी ज्यादा उतना अच्छा है। देखो अल्लाह को मुत्तकासु, तुमको गाफिल कर दिया किस चीज, ज्यादा से ज्यादा की तलब ने किस बात से गाफिल किया, हर उस बात से जिसमें तुम्हारे लिए फायदा था। अरे ये जितने बोलते फिर रहे होते हैं रास्तों पे, ये सब पुरानी बातें हैं यार मौलाना, अब इतने नेक काम बनने जाए, हम माहौल तो देखो तुम जिसको देखो वो चूना लगाने के चक्कर में, हम नेक बन जाएंगे तो हम फेल हो जाएंगे। मैंने कहा तू इस माहौल के चक्कर में पड़ता है कि हम नेक बन जाएंगे तो हम फेल हो जाएंगे, अल्लाह तो कहता है वो यत्तकिल्लाह है यजअल्लाहु मखरजा, जो अल्लाह के लिए तकवा इख्तियार करे, अल्लाह के डर से नेक बने, अल्लाह के खौफ से, बस अल्लाह के डर से तकवा इख्तियार करे, यजअल्लाहु मखरजा, अल्लाह उसके लिए रास्ते खोल देता है। वयरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, और उसे वहां से रिस्क देता है जिसका उसे गुमान भी नहीं होता, वो सोच भी नहीं सकता वहां से रिस्क आता, सोच भी नहीं सकता। भैया हम कहें कि सोच नहीं सकता, हम कहें कि सोच नहीं सकता तो बड़ी बात है, अल्लाह फरमाता है वो सोच भी नहीं सकते, तो वहां से तुम आओ तो सही तकवे की तरफ, क्या इनको देखते हो कि ये माहौल इतना खराब है, हम इसमें हलाल कमाने जाएंगे तो हमारा क्या आएगा है? उनका कुछ नहीं आएगा, वो तेरा हलाल देख के ताज्जुब करेंगे कि कोई दो नंबर का काम तो करता नहीं है, फिर इतने पैसे कहाँ से आए, वहां से आए जहां से तू सोच भी नहीं सकता। तब अल्लाह को मुत्तका, तुमको गाफिल रखा, ज्यादा से ज्यादा की तलब ने कहां तक गाफिल रखा, हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहां तक कि तुम कब्रों में पहुंच गए। हाय गाफिल, देखो इमाम का कलाम है, गाफिल रखा, हाय गाफिल, वो क्या जगह है जहां पांच जाते हैं चार फिरते हैं। कौन सी जगह है, कब्रिस्तान, जनाजा उठा के पांच चार उठाने वाले और एक मुर्दा, पांच जाते हैं और वापस चार फिरते हैं, वापस कितने आते हैं, चार आते हैं। तो इमाम क्या कहते हैं, आए गाफिल, ओ गाफिल, तुमको गफलत में रखा है। देखो जिसके पास कुरान का इल्म हो उसका शेर भी कुरान होता है, कुरान की तर्जमा नहीं करता उसका शेर भी, आए गाफिल, वो क्या जगह है जहां
पांच जाते हैं चार फिरते हैं, वो कौन सी जगह है? ताजुरतुमुल मकाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रों में पहुंच गए। अब क्या है वो जिस कसरत के लिए मोर एंड मोर मोर एंड मोर के लिए जिंदगी तबाह की, अब क्या आना है वहां? कुछ नहीं आना ऐसा। अब नया सिखाया जाता है, जब ये बताओ तो नया सिखाया जाता है। अब वहां किसने देखा है कि आना है कि नहीं आना है? यहाँ जो जहेज जी डालने का, एक ही जिंदगी मिली है उसको अय्याशी में निकाल दो। खा पी के मर जाइए ये कहा जा रहा है इसके जवाब में। मैंने कहा सिर्फ मर जाना हो उसकी तरह के, जिसके बाद मरने के बाद उसके पास कोई जवाब नहीं है, तो वो ये कहे तो ठीक है जी उसकी मर्जी है, है? लेकिन जिसने कलमा पढ़ा हो, जो अपने आप को मुसलमान कहता हो, है? जिसका ईमान हो कि कब्र होनी है, कब्र के बाद उठाया जाना है, वो किस मुंह से बात कर रहा है? हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रों में पहुंच गए, कब तक काफिल रखा तुमको? अब आया होती है क्या वो सूरह मुनाफिकून में, ईमान वालो तुम्हें बर्बाद न कर दे। देखो अल्लाह को कितना कितना रहम आता है, कितना रहीम है वो। ईमान वालो तुम्हें बर्बाद न कर दे, हमको कौन बर्बाद करेगा? हम वालुकुम वला औलादुकुम, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें गाफिल न कर दे, किस से? अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र से तुम्हें गाफिल न कर दे ये माल और ये औलाद। मैंने क्या होगा भैया फलदालिक, जिसको माल और औलाद ने अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दिया, नुकसान में। दो ही चीजें होती है मेरे बच्चों के लिए करना पड़ता है, बच्चे नहीं आने वाले कब्र में, है? दूसरी चीज क्या होती है, मेरे पास माल बहुत है तो क्या करूँ, इतने माल को क्या करेंगे, यही करेंगे ऐश करेंगे हम, तो भी नहीं आने वाला है। लेकिन उस माल से जो अमल किया उसका हिसाब देना पड़ेगा, उस औलाद के लिए जो भी ईमानी की उसका हिसाब देना पड़ेगा, है? उस माल को सही जगह पे लगाया तो माल तो साथ में नहीं आएगा, मगर जो सही जगह पे लगाया उसका सवाब आएगा। औलाद को नेक बनाया, औलाद के बारे में भी आजकल क्या लोगों का मोर एंड मोर, यानी पहले ही होता था कि आदमी अपनी जिंदगी गुजार के जाता था ना, आजकल की सिचुएशन क्या पता है उसको, 60-70 साल की जिंदगी, एक तो कितनी लाइफ है आजकल 60-70 साल की लाइफ, उस 60-70 साल के अंदर तो 20 साल तो निकल गए उसके कैरियर बनाने, बचे कितने 40 साल, वो 40 साल में उसको अपनी लाइफ बनानी है, अपनी बीवी की लाइफ बनानी है, दोनों के लिए सेटल होने का घर चाहिए, बच्चों के लिए जितने बच्चे हों एक एक मकान अलग अलग चाहिए, सबकी सेटल लाइफ चाहिए। मैंने कहा वो पूरी जिंदगी में अपना नहीं बना गए और तुझे पूरी कायनात क्यों बना नहीं जाना? ज्यादा से ज्यादा मेरा आका इरशाद फरमाते हैं इंसान का अपनी औलाद को बेमाल के छोड़ के जाना, यानी बहुत ज्यादा माल ना हो इतना हो कि जिंदगी गुजार सके, इतना छोड़ के जाना इंसान का अपनी औलाद को बगैर माल के छोड़ के जाना इतना बुरा नहीं है जितना के बगैर अखलाक और दीन के छोड़ के जाना वो बुरा है। ऐसा ही होता है ना, ठीक है? तो क्या होगा, कब्रों में जाओगे वहां तक गफलत रहेगी, गफलत आती किस चीज की वजह से? इसमें दोनों कैटेगरी आ गई, एक वो है जिसके पास ऑलरेडी मोर है मगर इसको और मोर चाहिए। भाई अंबानी और अडानी क्या घर चलाने के लिए कमाते ना, आप तो मेहनत करते हैं कि घर चलाना है, लाइट बिल भरना है, राशन लाना है, दूध के पैसे निकालने हैं, फीस देनी है, आप तो घर चलाने के लिए कमाते हैं ना। ये जो कमा रहे हैं और आपसे 10 गुना कमा रहे हैं, वो एक सेकंड के लिए बिजनेस से हटते नहीं, कहते एक सेकंड जाएंगे तो हमारा 10 लाख का नुकसान हो जाएगा, है? ये किसके लिए कमा रहे हैं? घर चलाने के लिए, रिश्तेदारों के लिए, किस चीज के लिए कमा? पैसा तो इतना है कि साथ कुछ नहीं खा सकती, फिर किस चीज के लिए कमा रहे? और बड़ा बिजनेसमैन वर्ल्ड में 10वें नंबर पे, वर्ल्ड में 5वें नंबर पे, तो इसने क्या किया, नाफिल कर दिया। आपको एक तो वो है कि जिसके पास मोर है तो वो गफलत में है कि मेरे पास तो बहुत है लेकिन फिर भी मोर एंड मोर, और एक वो है जो है बेचारा थर्ड क्लास है, बेचारा थर्ड क्लास, तो उसको चक्कर रहता है कि हाई क्लास दिखना है, जो मिडिल क्लास वालों को खाब दिखाए जाते मिडिल क्लास वालों को खाब दिखाए जाते ना, लोगों तुम्हारे पास भी ऐसी ऑडी होगी,
तुम भी 1.5 लाख का फोन यूज कर सकते हो, तुम भी मतलब क्या कहते हैं 1 लाख के 1 करोड़ के एवेन्यू में रह सकते हो, तुम्हारी भी बड़ी दुकान हो सकती है। मेहनत करो, कमाओ, भूल जाओ नमाज क्या होती है, भूल जाओ जकात क्या होती है, 1 रुपया मत दो किसी को, सेविंग करो, जितना है उसको कहीं ना कहीं सेविंग में लगाओ, इन्वेस्ट करो, बिजनेस में लगाओ, पैसा जमा करो, अंधे बन के कमाओ, दिन रात एक कर दो, फिर क्या होगा? कहा तुम भी इनकी तरह मालदार हो जाओगे। मैंने कहा जो इस लालच में पड़ा है वो गरीब होके भी मोर एंड मोर वाला ही है, कैटेगरी उसकी वही है। तो जिस मालदार के दिल में मोर एंड मोर की लालच नहीं है वो मालदार होके भी दीनदार है, और जिस गरीब के दिल में जिसके पास कुछ है नहीं लेकिन दिल में चाहत है कि बहुत आ जाए, कुछ ना खर्च करूं, बस सब समेट के बैठ जाओ, वो गरीब होके भी मालदार है, वो दुनियादार है, गरीब होके भी वो उसी लाइन का है। तो दोनों कैटेगरी इसमें आ गई, वो जिसके पास है लेकिन बढ़ाना है बस वो, और जिसके पास नहीं है और बढ़ाना है, दोनों एक ही कैटेगरी, और दोनों का काम ही है ना। वो काफिल है इसलिए कि बहुत दौलत है, तो ये काफिल क्यों है? अरे मौलाना नमाज पढ़ने आओ तो भी मेरी रिक्शा कौन चलाएगा, मेरा नंबर चला जाएगा, मेरा ये हो जजाएगा, जकात निकालेंगे तो साल की सेविंग 1 लाख रुपये होती है, फिर वो भी 97 बच जाएगी मेरे पास। तो फिर तू तेरे अंदर भी तो वही ख्वाहिश से भरी पड़ी है, आने तो भी आने तो ही तो है जो काफिल करता है, ठीक है। अरे हाँ घूमता है, तुमको काफिल किया किसने? ज्यादा से ज्यादा मोर एंड मोर की तलब ने हत्ता सुल्तुमुल मकामिर, यहाँ तक के कब्रों में आ गए तुम। अल्लाह सब तालम, हाँ हाँ जल्द जान जाओगे, जल्दी जान जाओ, कितना जल्दी का? 60 साल, 50 साल, 40 साल, उतनी भी नहीं लिखी है तो यूं झटके से मर गए, मरे कब्र में उतरे और जान जाओगे कि जिसका मोर एंड मोर के लिए जिंदगी तबाह करके आया वो इसके लिए नहीं थी, जान जाओगे जल्दी। देखो यहाँ भी ये नहीं बैंक बैंक क्या क्या जान जाओगे, जान जाओगे, हाँ हाँ जान जाओगे, क्या जान जाओगे, वो इतना जान जाओगे कि तुमको खुद भी समझ नहीं आएगा कितना है। अरे आदमी अपना अमल देखे ना फिर तो, कि मैं ये बर्बाद करके आया, मैं वो बर्बाद करके आया, मैंने ये किया, मैंने वो किया, कितना बयान किया जाएगा, एक लफ्ज जान जाओगे, जिसने जो किया वो जान जाएगा, अभी उतरने तो आओ तो सही खबर में तुम मकल्ला सौफत आलम, फिर तुम जान जाओगे, जरूर जानोगे, फिर कहा फिर कब्र से उठा के मैदान मेजर में लाएंगे तुमको, फिर दिखाएंगे लाओ हिसाब नाम आए मल रखो तो लो है? लाओ पकड़ के किसी साइंस वाले को है? ये जो हम कर रहे हैं इसका होगा क्या? फिर हम अच्छा करेंगे तो क्या होगा, बुरा करेंगे तो क्या होगा? वो चैरिटी है, ह्यूमैनिटी के लिए कीजिए, इंसानियत का भला हो, दुनिया की आबादी हो। मैंने कहा हमारे यहाँ चैरिटी और दुनिया की आबादी पर बेस नहीं होता, अल्लाह राजी हो है? तुमने चैरिटियां करके भी क्या उखाड़ लिया वो क्या कहते हैं उसका भी बीच में अजीम प्रेम जी की न्यूज थी कि डेली 7 करोड़ रुपए डोनेट करता है, इसकी व्हील चेयर मैंने यहाँ देखी अजीम प्रेम जी की फाउंडेशन की है? क्या हो गया, कितने गरीब बदल गए? कुछ नहीं उगाड़ता तुम्हारी इम्यूनिटी से, तब्दीली आती है अल्लाह की रजा से, क्योंकि तुम चैरिटी करोगे अपनी वाह वाह के लिए करोगे, और जो मुसलमान अल्लाह की रजा के लिए देगा वो अपनी वाह वाह के लिए नहीं देगा, गरीब के भले के लिए और रब की रजा के लिए, वहां अपना फायदा आता ही नहीं। तुम तो साथ देते भी इसलिए हो कि वो टैक्स में से माइनस हो जाए, और ये मुसलमान बेचारा जो 100 रुपये में से 2.5 रुपये निकालता है वो इसलिए नहीं कि माफ हो जाए, वो इसलिए कि रब राजी हो जाए कि ज़कात 2.5% देनी है। तब्दीली तुम्हारी ह्यूमैनिटी से नहीं आती, तब्दीली अल्लाह की रजा से आती है भाई। चलिए तो सुम्मा कल्ला सोबत अलमून, अनकरीब तुम जान जाओगे, सुम्मा कल्ला सोबत अलम, फिर तुम जान जाओ, कब्र में तो पता चलेगा, फिर अजर में भी लेंगे हिसाब, वहां भी पता चलेगा, फिर कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन, हाँ हाँ अगर तुम यकीन वाला इल्म रखते तो फिर ये मोर एंड मोर में नहीं पड़ते। कैसा इल्म? यकीन वाला इल्म रखते तो मोर एंड मोर में नहीं पड़ते। देखो ये सब शक वाले इल्म, ये पूरा आपको 15 साल 20 साल पढ़ा देंगे, लेकिन इनसे पूछोगे मरने के बाद क्या होगा तो कोई जवाब है? मौत क्यों होती है? इनके 500 जवाब है, शक है इनको खुद ही नहीं पता है। और यकीन वाला इल्म क्या है हमारे पास? हम यकीन से कहते हैं कि मरता क्यों है, रूह निकलती है, मरने के बाद क्या होगा, क्या कब्र में जाएगा, समझ जाओ, हमको कोई डाउट है? हम तो यकीन से कह रहे हैं, आपको डाउट है तो पूछो मुर्दे को उठा के,
और उसने बोल दिया तो बिल्डा उल्टा ही रहेगा। उसने अगर जवाब दे दिया तो तुम भी उसी कैटेगरी में आ जाओगे, तुम्हारे भी सवाल जवाब शुरू हो जाएंगे, वहीं रू निकल जाएगी, इसी कब्रस्तान में चले जाओ। राजा उठा के पूछ लो एक बार, वो मौलाना कह रहे तो सवाल जवाब होता है सही है, उनने अगर जवाब दे दिया कि हाँ सही है तो फिर वापस कहाँ आएंगे, सुबह तेरे सवाल जवाब हो रहे होंगे। तुम अगर यकीन वाला इल्म रखते तो ये मोर मोर में तबाह नहीं होते। यकीन वाला इल्म कौन सा है? जो हमने नाजिल किया, जो नबी ने बयान किया, जो साहबा ने बयान किया, फिर साहबा से उलमा में आया। कल्ला लौ तालमून इल्म यकीन, अगर तुम यकीन वाला इल्म रखते तो फिर इसमें नहीं पढ़ते। मालूम हुआ जो इसमें पढ़ा है उसके पास इल्म नहीं है, भले वो कितना पढ़ा लिखा, भले वो आलिम हो। अरे मैं भी इसी चक्कर में हूँ कि मैं बस पैसे आने दो कहीं से, फतवा कोई भी ले जाओ पैसे दो, तो भी मैं कहाँ आया आलिम हुआ, मैं भी तो उसी में आया यकीन बगैर का इल्म। यकीन वाला इल्म क्या है? का यकीन वाला इल्म ये कि मरना है, कब्र में जाना है, अशर में उठना है, हिसाब देना, ये यकीन वाला इल्म नहीं है तो फिर बेकार है। चलिए फिर क्या होगा? अल्लाह तआला उन्नल जहीम, बेशक तुम जहन्नम को देखोगे, जरूर जहन्नम को देखोगे, क्योंकि अगर जिंदगी वो मोर एंड मोर में तबाह किए तो फिर क्या बचेगा, देखोगे। सुम्मा लतरउन्नहा अइनल यकीन, फिर तुम उसे यकीन की आंख से देखोगे, ऐसे ही नहीं सामने दिखेगी एकदम कयामत में आएगी, फिर क्या होगा? सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिल नईम, फिर जरूर तुमसे सवाल पूछा जाएगा उस दिन। किस दिन? कयामत के दिन। किस बारे में पूछा जाएगा? अनिल नईम, नेमत के बारे में। वो जो मोर एंड मोर, मोर एंड मोर, मोर एंड मोर, तुम कह रहे थे आने दो आने दो आने दो आने दो, जितनी ज्यादा आई उतना लंबा हिसाब चलेगा। जो पहली आयत में जो कहा था वही बात आई, तुमको ज्यादा से ज्यादा की तलब ने गफलत में रखा, और लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिल नईम, कयामत के दिन वो जो ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा तुमने बटोरा, तो तुमने बटोरा तो हिसाब कौन देगा? तो जितना बटोर के रखोगे उतना हिसाब देना पड़ेगा, और जितना बटोर के खर्च कर दोगे कहाँ? ये आयत जब नाजिल हुई ना ये सूरत, तो सहाबा इकराम ने पूछा कि ऐसी क्या? मेरा आका इरशाद फरमाते हैं, आए मेरे सहाबा ने कहा हमारा क्या, फिर हम तो सारा जमा करके बैठते हैं, हम दिन सुबह जाते हैं तिजारत करते हैं, हलाल कमा के लाते हैं, फिर खर्चा करते हैं, और यहाँ तो कहा जा रहा है नेमतों के बारे में पूछा जाएगा, ये सब का हिसाब देना पड़ेगा। मेरा आका इरशाद फरमाते हैं, मेरे सहाबा तुम्हारा क्या, भाई हम हमारा जो कमा के लिए, जो घर हमने बना रखे हैं, जो कपड़े हम पहनते हैं वो सब हमारा, मेरा आका इरशाद फरमाते हैं, जो तुमने जमा किया वो यहीं रह जाएगा, कब्र में अकेले जाओगे, जो तुमने पहना वो पुराना हो गया, जो खाया वो नापाकी बन के निकल गया, तुम्हारा क्या? कहा फिर इरशाद फरमाया, मेरा आका इरशाद फरमाते हैं, जो तुमने कमा के अल्लाह की राह में खर्च किया वो जमा हो गया, वो तुम्हारा, तुम्हारी आँख बंद होगी वो तुम्हें मिल जाए। हिसाब कम करना है तो भी जाने दो, अच्छी जगह जाने दो, रहेगा तो हिसाब देना पड़ेगा, और गलत जगह जाने दोगे तो उसका भी देना पड़ेगा, क्या तो गया था फिर गलत जगह क्यों दिया। सुन मैं तो सन नए वही दिन, फिर तुमसे जरूर उस दिन नेमत के बारे में पूछा जाएगा। इसलिए मोर एंड मोर लालच जो है उसमें नहीं आना है, बाकी कमाना बुरा नहीं है, हलाल तरीके से कमाना बुरा नहीं है, कमा के अल्लाह की राह में जितना ज्यादा खर्च करो बुरा नहीं है और अच्छा ही, मगर सिर्फ मालदार होने के लिए कमाना, सिर्फ पढ़ाई के लिए कमाना, सिर्फ अपने शौक के लिए कमाना, ज्यादा से ज्यादा माल जमा करने के लिए कमाना, ये बुरा है, और कितना बुरा है, पूरी दुनिया की तबाही तुम्हारी आंखों के सामने है, देख लो इतना बुरा है। तो ये सिर्फ हमने एक आयत खोली है, बाकी सात को तो अभी खोला भी नहीं, खाली तर्जमा बाद में समझा दिया है ना। अब लोगों को गुमान है कि ट्रांसलेशन पढ़ लीजिए, मौलवी की क्या जरूरत है? मैंने कहा ये ना होती, मौलवी की जरूरत वाकई ना होती अगर जिन पर नाजिल हुआ है उन्होंने ये ना कहा होता, उन्होंने ये ना कहा होता कि हम नहनु माशरा अंबिया, हम कौन है? मेरा आकाशन हम नबियों की जमात है, हमारी वरासत माल नहीं होती। मेरा का क्या शर्त फरमा दे,
हम नबी हैं, हमारी वरासत माल नहीं होती, हमारी वरासत इल्म होती है। तो वो ये नहीं, ये आजकल सारे मौलवी पगलाए हुए हैं, है ना। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, देखो कुरान में कहा जा रहा है इक़रा, स्कूल बनाओ। मैंने कहा भाई चुप कर मौलवी, स्कूल बनाओ। इल्म से मुराद वो इल्म जो नबी के आसार जरिए साथ, वो मीरास होता है नबी। ये उन्होंने ना कहा होता कि मेरे वारिस उलमा होते हैं तो फिर जरूरत नहीं थी। उन्होंने कहा है कि मेरे वारिस उलमा होते हैं तो फिर मर जाओगे सर, पटक पटक के मर जाओगे। जरूरत उसी की पड़ेगी जिसके लिए कहा कि ये मेरा वारिस है, है ना। इसलिए अब क्या करें हम आपसे, हम क्या शिकायत करें, हम तो मौलवियों का रोना रो रहे हैं ना। मौलवी ने ये कहना शुरू कर दिया कि इकरा स्कूल बनाओ, है इकरा में कहा स्कूल, इकरा तो कहा जा रहा है कि इकरा पढ़ो खुदा के इस कलाम को। तुम्हें क्या मिलेगा? कहा दुनिया की सारी हकीकतें मिल जाएंगी, जिंदगी गुजारने का सबसे अच्छा तरीका मिल जाएगा, दुनिया कैसे कामयाब होगी और आखिरत कैसे कामयाब होगी दोनों का रास्ता मिल जाएगा, हिदायत भी मिलेगी, नूर भी मिलेगा, रहमत भी मिलेगी। इसको किससे पढ़ेंगे आप? वो जो वारिस दर वारिस, वारिस दर वारिस, वारिस दर वारिस हो गया है उससे पढ़ो, उससे नहीं जो कटी पतंग है। आजकल कुछ यूट्यूब पर चलते, मैं पहले बरेलवी था, मैं सुन्नी था, फिर अहले हदीस बना, फिर देवबंदी बना, फिर शियों में भी गया, लेकिन मुझे कहीं कुरान सही समझ में आया। सही कुरान वो है जो मैं समझ, इसलिए कहा मेरे लेक्चर सुनो, मेरे बयान सुनो, ये सब मौलवी झूठ के। मैंने कही किसी ने सही नहीं कहा, हाँ किसी ने सही नहीं कहा है, आप जो कह रहे हो सही, हाँ बिल्कुल गारंटी है सही, मेरे अपने बारे में गारंटी है कि हमने सही कहा है। और ये सब कहा वो सब झूठ बोलते हैं। आपने कहाँ से पढ़ा है? वो जो चार की जगह गए तो झूठ थे, तो फिर ये जो आप बयान कर रहे हो वो कौन उस्ताद था आपका? अरे ये तो हम खुद ही बैठे थे स्टडी करने में, अभी चुप करें आप कटी बताएंगे। आपका तो कोई अब्बा ही नहीं ना भाई, जिसका जाहिरी जिस्म में, जाहिरी नशो नुमा में अब्बा मालूम ना हो उसको कहते हैं कि मजूरुन नसब है, इसका अब्बा ही पता नहीं है। बड़ा सख्त जुमला बोलते, मैं बोल नहीं रहा हूँ, ये मजूरन नसब है, इसका अब्बा ही कोई नहीं है। क्यों? क्या उसका बदन है, उसकी आंखें हैं, वो बोलता है, वो सुनता है, फिर आप क्यों नहीं मानते? क्या इसका अब्बे का पता नहीं है? तो वो लेक्चर देता है, वो एक डेढ़ डेढ़ घंटा कुरान की आयतें पढ़ता है, हदीस समझाते, फिर आप उसे मौलवी क्यों नहीं मानते? मैंने कहा हमको उसका इल्म का अब्बा नहीं पता है, वो अब्बा बता दे हम मान लेंगे। इल्म आएगा कहाँ से? उसी वरासत से आएगा जो वारिस दर वारिस दर वारिस दर वारिस नीचे तक आएगा, उसको उसका इल्म होगा, कुरान का इल्म, रूहानियत का इल्म। ये जो आप शजरे पढ़ते हैं कि हमारे पीर साहब से लेकर रसूलुल्लाह तक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या है? यही तो गारंटी होती है ना कि मेरा पीर कटी पतंग नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका सिलसिला जाता है। समझ में आ रही? उस्ताद में भी ऐसे होता है, इल्म जो आप कुरान बयान करते तो कहाँ से आएगा? हमारे उस्ताद है, उनको उनके उस्ताद है, उनको उनके उस्ताद, वहाँ से वो जाता है सिलसिला कहाँ तक? बिल्कुल ऊपर तक, कहाँ तक? इमाम आजम अबू हनीफा तक जाए। इमाम आजम अबू हनीफा ने किससे पढ़ा? कहा अनस बिन मालिक साहब ये रसूल से। अनस बिन मालिक ने किससे पढ़ा? कहा खुद रसूलुल्लाह से। ये सारा मामला क्या है? ऐसे वरासत आती है, है ना। तो ये कुरान है, हमारा कुरान है। अब तो मुसलमानों की हालत यही है कि उनको इससे हिदायत की जगह पता नहीं क्या ले रहे हैं। हम तो पूरी दुनिया को दावत देते हैं आओ जिंदगी के बारे में बिल्कुल सटीक पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए कि जिंदगी कैसे गुजारनी और कामयाब जिंदगी क्या होगी, हमारा कुरान पढ़ो कामयाब हो जाओ, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, अल्लाह का कलाम हमारे पास है, हम किसी के मोहताज नहीं है, अल्लाह ने हमें किसी का मोहताज नहीं किया, उसका कलाम कयामत तक हमें काफी, ठीक है। अल्लाह ताला हमें कुरान समझने, कुरान को सही समझने और सही वरासत के साथ समझने की तौफीक अता फरमाए, कुरान को हमारे लिए हिदायत बनाए, कब्र में नूर बनाए, हशर में इमाम बनाए हमारा, कुरान को हमारे लिए कयामत के दिन शफात करने वाला बनाए, शफात कबूल होने वाला बनाए। अल्लाह ताला हम सब का खात्मा बिलखैर फरमाए, ईमान पर हमारा खात्मा फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैहि वआख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।